Yes. चलो वीडियोज ऑन ऑल ऑफ यू, ऑफ वीडियोज विल बी आउट. Till now, what have we learned in final accounts? We have learned final accounts are prepared for two main reasons: profit or loss and balance sheet. Okay, profit or loss and balance sheet. And second thing, in order to know profit or loss, what do we make? In order to know profit or loss, we make trading and P&L account, and to know the value of business, we make balance sheet. Okay. Then we also saw the trial balance part. Every item of trial balance has how many effects? Every item of trial balance has how many effects from the question? One effect or two effect? Every item of trial balance will have how many effects in the answer? One effect. Either in trading or P&L or balance sheet. Okay. Why? Because they are recorded items. We are just supposed to transfer them. Okay. Expense income ko transfer karna hai trading or P&L mein. Or asset or liability ka balance copy karna hai balance sheet. So every item of trial balance has got just one effect. Whereas what are adjustments? We saw adjustments also. What do you mean by adjustments? Adjustments are nothing but unrecorded entries. Okay, unrecorded entry, maybe rectification entry, maybe normal journal entry, but they are unrecorded, not yet entered in the books. So they will have how many effects? How many effects? Two effects. Two effects. Then we also saw a few adjustments. That was closing stock. Sabse pehla. Tell me, what are the two effects of closing stock? Closing stock ka do effect kya hota hai? So firstly, closing stock for this year is asset for this year and the expense for the next year. Next year. So it will be trading account debit and assets may be added as debit mein se minus. Trading debit account mein debit mein se minus. Minus karne ke badle we show it on the credit. Assets. Okay. We will show it on the asset. Nahin. Asset to second effect hai. Trading account mein debit side mein nahin likhna hai. Trading account mein debit mein se minus karna hai. परचेज में से माइनस करना है, वो परचेज में से माइनस करने के जगह वी शो इट ऑन क्रेडिट साइड. ओके, सो ट्रेडिंग क्रेडिट फर्स्ट इफेक्ट एंड सेकंड इफेक्ट इज एसेट्स. ऑल ऑफ यू गॉट दैट? ट्रेडिंग क्रेडिट एंड एसेट्स. देन डेप्रिसिएशन. विदुषी एंड वीर, यू डोंट आंसर एंड नॉट इवन प्रियल. डेप्रिसिएशन, व्हाट आर द टू इफेक्ट्स ऑफ डेप्रिसिएशन? PNL debit and minus from assets. Okay, because asset ka value kam ho raha hai and expense hai apna. So PNL debit. Appreciation. Appreciation ka do effect. Profit and loss. PNL credit and asset. PNL credit and assets mein kya? Add to assets. PNL credit and add to assets. Okay. Hope all of you know that indirect income. Isliye PNL credit and assets bad gaya. So add to assets. What about outstanding expenses? Liabilities and add to the respective expense because expense belongs to this year and liabilities. Kyunki paisa dena. बाकी है liabilities. And the last one was prepaid expense. ज़्यादा pay कर दिया है तो क्या करोगे? Prepaid expense and closing stock, they are one and the same thing. Prepaid expense are for expenses, closing stock is for purchases. Prepaid purchase का मतलब होता है closing stock. Prepaid purchase का मतलब भी होता है closing stock. वो भी प्रीपेड है, ये भी प्रीपेड है, खाली प्रेजेंटेशन अलग है. नॉर्मली प्रीपेड एक्सपेंस जो होता है माइनस फ्रॉम एक्सपेंस एंड एसेट होता है. क्लोजिंग स्टॉक खाली माइनस करने के बदले ट्रेडिंग क्रेडिट और एसेट होता है. ट्रेडिंग क्रेडिट का मतलब वो डेबिट से माइनस ही हो रहा है. बात तो एक ही है वहां पे. इज दिस क्लियर? तो जो एक्सपेंस ये साल को बिलोंग नहीं करते हैं उनको हटा दो, उनको एसेट में दिखाओ, वो नेक्स्ट ईयर के एक्सपेंस बन के आ जाएंगे नेक्स्ट ईयर में. ओके, टू फॉलो द मैचिंग कंसेप्ट. मैचिंग कंसेप्ट तभी फॉलो होगा जब आप इस साल का इनकम और इस साल का एक्सपेंस दिखाओ. बराबर? देन द नेक्स्ट टू एडजस्टमेंट, एडजस्टमेंट नंबर 6 एंड एडजस्टमेंट नंबर 7. व्हाट इज एडजस्टमेंट नंबर 6? टेक आउट योर नोट्स, पेज नंबर, आई थिंक इट इज
108 पे दिख रहा है एडजस्टमेंट्स 108 इज दैट राइट ओके इनकम रिसीवेबल व्हाट डू यू मीन बाय इनकम रिसीवेबल नाउ इनकम रिसीवेबल इज लाइक अ कजिन ब्रदर ऑफ आउटस्टैंडिंग एक्सपेंस ओके तो इनकम रिसीवेबल का मतलब क्या है बड़ा ही सिंपल सा एग्जांपल ले लो इनकम रिसीवेबल जैसे आपको एक्सपेंस इनकर्ड बेसिस पे दिखाने हैं वैसे इनकम भी अर्नड बेसिस पे दिखाने मतलब सपोज आपका ईयर का रेंट होता है 50,000 रुपीज लेकिन आपने रिसीव किया है 40,000 रुपीज तो हाउ मच रेंट विल यू शो इन योर इनकम फॉर द करेंट आपने जगह रेंट पे दिया 12 मंथ उसका रेंट होता है 50,000 लेकिन रिसीव किया है खाली 40,000 तो What is your actual income? Is it 50,000 or 40,000? 50,000. 50,000. Just like expense. Incurred expense, वैसे earned income. कमाया हुआ income, final accounts में दिखना चाहिए. बात समझ आई? तो 40 अगर ऊपर दिख रहा है trial balance में, तो 40 को 50 कैसे करोगे? By adding 10. By adding 10,000. Yes. So just like you add outstanding expense to expense, right? वैसे you add income receivable टू इनकम ये इसी 10,000 को बोला जाता है इनकम रिसीवेबल इसी 10,000 को कहा जाता है इनकम रिसीवेबल इज दैट क्लियर सो इनकम रिसीवेबल के दो इफेक्ट्स क्या होंगे इनकम रिसीवेबल के दो इफेक्ट फर्स्ट इफेक्ट इज एड टू इनकम एंड वेयर डू यू शो ऑल द इनकम्स अपार्ट फ्रॉम सेल्स क्रेडिट साइड पैसा अभी भी मिलना बाकी है ओके यू कैन रिलेट इट टू क्रेडिट सेल ऑफ गुड्स वॉट इज द एंट्री फॉर क्रेडिट सेल ऑफ गुड्स डेटर के जगह आई एम राइटिंग योर इनकम रिसीवेबल एंड सेल्स के जगह इनकम तो यही एंट्री होती है इनकम रिसीवेबल टू इनकम सेम चीज है जैसे डेटर क्या है आपका एसेट है आपको पैसा लेना बाकी है वैसे इनकम रिसीवेबल इज योर एसेट पैसा लेना बाकी है सेल्स क्या है इनकम है तो ट्रेडिंग अकाउंट क्रेडिट साइड इनकम तो नॉर्मल इनकम रेंट रिसीव्ड कमीशन रिसीव्ड इंटरेस्ट रिसीव्ड सो पीएनएल अकाउंट क्रेडिट साइड समझ में आई बात जैसे क्रेडिट परचेज इज लाइक आउटस्टैंडिंग एक्सपेंस वैसे क्रेडिट सेल्स इज लाइक इनकम रिसीवेबल सो इनकम रिसीवेबल का मीनिंग क्या हुआ इनकम रिसीवेबल का मीनिंग हुआ कि इनकम हमने कमा ली है अर्न कर ली है लेकिन पैसे मिलने बाकी है तो पैसे भले ही नेक्स्ट ईयर मिलेंगे आप मेरे स्टूडेंट्स हो 10 स्टूडेंट्स पेइंग मी अ फीस ऑफ 10,000 ईच माय टोटल फी शुड बी 1,00,000 रुपीस दैट इज माय टोटल इनकम बट आई हैव रिसीव्ड ओनली 90,000 दिस ईयर वन स्टूडेंट हैज नॉट पेड ड्यू टू वीकर फाइनेंशियल कंडीशन उसने नहीं पे किया वो बोला मैं आपको नेक्स्ट ईयर पे कर दूंगा तो मैं बोला ठीक है तो 90,000 रुपीज मिल गए हैं 10,000 मिलने बाकी है तो मेरी इनकम टोटल कितनी हुई 1,00,000 हुई So what will I show in my final accounts? My actual received income 90 plus 10. Receivable also belongs to this year. Receivable also belongs to this year. So you add it to your income. So 90 plus 10. Total income will become 1,00,000. And that 10,000 I will show it as asset. Asset mein kya dikhaunga? Income receivable dikhaunga. 10,000. Asset mein income receivable 10,000 milna baki hai. Just like debtors. Is this clear? So outstanding expense का मतलब था वो देना बाकी है. That was a liability. Income receivable का मतलब मिलना बाकी है. So that is asset. Outstanding expense is like creditor. Income receivable is like debtor. All of you got that? Then seventh adjustment में you have income received in advance. ये opposite है जैसे prepaid expense था वहां पे याद है expense side पे prepaid expense ज्यादा pay कर दिया तो क्या करते थे ज्यादा pay कर दिया तो आप लोग क्या करते थे subtract करते थे तो same way
इधर आपको साल का रेंट मिलना चाहिए 50,000, बट आपने रिसीव कर लिया है 60,000. आपको साल का इनकम होना चाहिए 50, बट आपने रिसीव कर लिया है 60. तो बताइए मुझे, हाउ मच इनकम इज इट ऑफ करंट ईयर? व्हाट इज योर टोटल इनकम ऑफ करंट ईयर? 50. एंड 60 दिखाना है कि 50, तो 50 दिखाना है. तो 60 अगर दिख रहा है तो उसको 50 में कैसे कन्वर्ट करोगे? माइनस 10 करोगे ना. ऊपर 60 दिख रहा है, आपको दिखाना है 50, तो माइनस 10. तो लेस फ्रॉम इनकम, इनकम रिसीव्ड इन एडवांस का एक इफेक्ट होता है लेस फ्रॉम इनकम. इनकम्स कहाँ दिखती है? पीएनएल क्रेडिट साइड. तो लेस फ्रॉम लायबिलिटी. एंड व्हाट इज द सेकंड इफेक्ट? एड टू लायबिलिटी. लायबिलिटी में ऐड करो या डायरेक्टली दिखा दो लायबिलिटी में. व्हाई लायबिलिटी? उसका ये बेनिफिट्स होना बाकी है, यूज होना बाकी है, बेनिफिट्स देना बाकी. सर, दिस एंट्री वुड बी कमीशन टू कमीशन इनकम टू इनकम रिसीव्ड इन एडवांस. कैश वुड नॉट कम, क्योंकि आपने बताया था ना एक्सपेंस के वक्त, आपने पूरा इनकम ऊपर दिखा दिया, ऐसे दिखा दिया. You have shown cash to income, पूरा. Say in this case it is rent. तो ऊपर आपने ये एंट्री कर दिया, cash to rent 60,000. Actually करना था cash to rent 50, कर दिया cash to rent 60. तो अभी 10,000 you are adjusting, you are in a way rectifying that. So your income received in advance की एंट्री would be rent, debit हो जाएगा, कम हो जाएगा 10,000 से to rent received in advance. I will do this entry again when we do journal proper part. ये सब entries explain करेंगे, हम लोग वापस करेंगे. फिलहाल effect पे बराबर से ध्यान दो, entries बाद में वापस करने वाले हम लोग. Income received in advance. Liability जब add करते हैं. Liability में add नहीं करना, वैसे ही दिखा देना. Sir, when you add. Add नहीं करना है liability में, ऐसे ही दिखा. Direct. So income received in advance and income receivable, दोनों का मतलब समझ में आ रहा है? Income received in advance and income receivable. So journal entry is to rent received in advance to rent. No. Rent to rent received in advance. Rent कम हो रहा है. And rent received in advance is a liability. Actual income is only 50,000 of current year. So ideally what you were supposed to do? You were supposed to do this. Cash to rent 50,000. And cash to rent received in advance 10,000. ये करना था आपको, क्योंकि rent income खाली 50 है, तो 50 से ही rent credit होना चाहिए. और बाकी जो advance में है वो तो liability है, तो cash to rent received in advance होना चाहिए. This should have been the correct way. But what do businesses do? Businesses do this. वो लोग पहले पूरा rent credit कर लेते हैं. वो मगजमारी नहीं करते हैं कि कितना एडवांस में आया, कितना रिसीवेबल है. पहले पूरा क्रेडिट कर दो एक साथ, तो पूरा रेंट 60 से क्रेडिट कर देते हैं, फिर लास्ट डेट पे देखते हैं कि हाँ ये एडवांस आया है, तो उल्टा कर दो रेंट टू रेंट. ये देखो आप यहाँ पे क्या हो रहा है, ये रेंट रेंट कट हो रहा है 10,000 से. कैन यू सी दैट? रेंट रेंट कट हो रहा है 10,000. तो आपको कंबाइंड एंट्री यही मिलेगा, कैश 60 टू रेंट 50 टू रेंट रिसीव्ड इन एडवांस 10,000. इसका नॉर्मल प्रोसेस का और एडजस्टमेंट का आपका कंबाइंड एंट्री वुड बी द सेम, बट बिजनेसेस ये मेथड फॉलो करते हैं, द सेकंड मेथड. वो लोग पूरा इनकम पहले क्रेडिट कर देंगे और फिर देखेंगे कि भैया कितना एक्चुअल इनकम है करंट ईयर का. करंट ईयर का एक्चुअल इनकम इज नॉट 60, इट इज 50, तो रिड्यूस इट बाय 10. तो रेंट टू रेंट रिसीव. So always remember, rent received in advance मतलब ज्यादा आ गया है, rent receivable मतलब कम मिला है. ओके, तो एंट्रीज हम लोग बाद में करेंगे, पहले इफेक्ट पे ध्यान दे दो. यहाँ पे टेल मी, रेंट रिसीवेबल, इनकम रिसीवेबल, व्हाट आर द टू इफेक्ट्स ऑफ इनकम रिसीवेबल? ऐड टू इनकम एंड एसेट्स. ऐड टू इनकम एंड एसेट्स. व्हाट अबाउट Add to respective income and assets. Okay, add to respective income and assets.
And what about income received in advance? Subtract from income and liability. What about outstanding expenses? Add to expense and liability. Okay. What about income? What about prepaid expenses? Prepaid expenses. Subtract from expense and assets. Jo bhi expense hai. Whatever the expense, whether it is trading, P&L, jo bhi expense hai. उसमें आउटस्टैंडिंग ऐड होगा और प्रीपेड माइनस होगा. आउटस्टैंडिंग जाएगा लायबिलिटी में, प्रीपेड जाएगा एसेट्स. इज दैट क्लियर? ऑल फोर आइटम्स क्लियर? ध्यान से फिट कर लो दिमाग में. ओके, आउटस्टैंडिंग एक्सपेंस इज ऐड टू एक्सपेंस एंड लायबिलिटी. प्रीपेड एक्सपेंस इज लेस फ्रॉम एक्सपेंस एंड एसेट्स. ओके, इनकम रिसीवेबल इज ऐड टू इनकम. Income badega and assets. And income received in advance is less from income. Is saal ko belong nahi karti hai, less karo. And liability. Advance mein aa gayi hai, toh benefit dena baaki hai. That's your liabilities. Entries we will do it. Effects clear hai sabko pehle. Kyu plus ho raha hai, kyu minus ho raha hai, wo samajh mein aa raha hai. So, income received in advance one more time. इनकम रिसीव इन एडवांस का मतलब ज्यादा मिल गया है. आपको समझो योर का इंटरेस्ट मिलना था 12,000. दिस इज योर कमाया हुआ इनकम. ओके, 12,000 आपको मिलना था बट यू हैव रिसीव्ड 14,000. आपको मिलना था 12 बट मिल गया है 14. तो अभी बहुत बोलो कितना दिखाने का फाइनल अकाउंट्स में 12 की 14. 12. तो ऊपर ट्रायल बैलेंस में 14 दिख रहा है. 14 में से 12 कैसे करोगे? माइनस करोगे ना 2000. व्हाट इज दैट 2000? इंटरेस्ट रिसीव्ड इन एडवांस. सो 2000 यू सब्ट्रैक्ट फ्रॉम द इनकम एंड सेकेंड इफेक्ट क्या होगा? लायबिलिटी, क्योंकि बेनिफिट देना बाकी है. 2000 will become liability क्योंकि benefit अभी भी देना बाकी है. Advance में income आ गई ना तो 2-3 महीने तक नहीं आएगी next year. इसी से काम चलाना पड़ेगा. So that will become your liability. Is this clear? मेरे को ये साल आपकी next year की fees आ गई है. So is that fees my current year's income? No. Or next year's income? Next year's income. तो इस साल के लिए आई विल शो इट एज अ लायबिलिटी. नेक्स्ट ईयर आई विल मेक इट माय इनकम. जैसा प्रीपेड एक्सपेंस देखा ना, ये साल आपने एसेट में बताया, फिर नेक्स्ट ईयर का एक्सपेंस हो गया. वैसे इनकम रिसीव एडवांस ये साल की लायबिलिटी है, नेक्स्ट ईयर की इनकम बन जाएगी. सेम फंडा. जैसे प्रीपेड एक्सपेंस था वैसे ही इनकम रिसीव एडवांस, जैसे आउटस्टैंडिंग एक्सपेंस था वैसे इनकम रिसीवेबल. वो खाली एक्सपेंस का केस में था, ये इनकम के केस में. सेम कंसेप्ट. क्लियर? See the next adjustment then. Sixth ke baad seventh wala, seventh ke baad eighth wala. Unrecorded purchase and unrecorded sales. These two are very simple. Humne pehle bhi dekha hai. Unrecorded purchase. What is the entry for credit purchase of goods? Purchase to creditor. Barabar hai? Purchase to creditor. Ab ye entry aap bhul gaye record karna. To isko ghusa nahi hai final account. Kaise karoge? Purchase में add होगा और creditor में भी add हो जाएगा. तो add to purchase. क्यों add to purchase? Purchase बढ़ेगा ना, expense record करोगे. We haven't recorded it. So we record it, so purchase will increase. What about creditors? Because payment is left to be made. हाँ, तो क्रेडिटर्स विल ऑल्सो इंक्रीज. उधार बढ़ जाएगा क्रेडिटर्स का, तो लाइबिलिटी विल ऑल्सो इंक्रीज. गॉट इट? सिंपल. एड टू परचेज, एड टू क्रेडिटर. हियर यू विल हैव टू अज्यूम दैट द परचेजेस आर ऑन क्रेडिट बेसिस, नॉट ऑन कैश. ओके, ऑलवेज अज्यूम इन फाइनल अकाउंट्स इफ देर आर अनरिकॉर्डेड परचेज और अनरिकॉर्डेड सेल्स, वी ऑलवेज अज्यूम दे आर ऑन क्रेडिट बेसिस. दैट इज जस्ट अ थियोरिटिकल अजम्पशन, नथिंग प्रैक्टिकल अबाउट इट. इट कैन बी कैश, इट कैन बी क्रेडिट. But theoretically, if nothing is given, we assume that the purchases are on credit. Okay. What about credit sales now? What about credit sales?
What is the entry? Sales is credited and added to assets. Exactly, absolutely right. What is the entry? Entry is debtor to sales, right? डेटर टू सेल्स रिकॉर्ड करना भूल गए, फाइनल अकाउंट्स में डालना है तो क्या करोगे? डेटर्स में ऐड करोगे कि लेस करोगे? पैसा लेना बढ़ जाएगा. और सेल्स में क्या करोगे? ऐड टू सेल्स. तो ऐड टू सेल्स एंड ऐड टू डेटर्स. ऐड टू सेल्स एंड ऐड टू डेटर्स. सेल्स कहाँ दिखता है? तो ट्रेडिंग क्रेडिट. डेटर कहाँ दिखता है? तो एसेट. इज दिस क्लियर? All of you are understanding this? It's on cash. What if it's on cash? Good question. You tell me now. What is the entry for cash purchases? Purchase to cash. So what you will do now? Add to purchase. And add to purchase. Subtract from cash. Okay, cash ja raha hai. Jo wahan pe debit credit tha, wo yahan pe plus minus hai. Okay. Debit ko debit de rahe ho to badhega, credit de rahe ho to kam hoga. Asset hai na cash. सो माइनस हो जाएगा फ्रॉम कैश. ओके, वो भी एग्जाम्पल्स हम लोग आगे करेंगे और डिफरेंट एग्जाम्पल्स ऑफ एडजस्टमेंट. ये वाला समझा? क्रेडिट परचेज क्रेडिट सेल्स वाला पहले. और इफ यू गॉट क्रेडिट परचेज क्रेडिट सेल्स, बोलो क्रेडिट परचेज, व्हाट आर द टू इफेक्ट्स ऑफ क्रेडिट परचेज ऑफ गुड्स? ऐड टू परचेज एंड ऐड टू क्रेडिटर. ऐड टू परचेज, ऐड टू क्रेडिटर. व्हाट अबाउट क्रेडिट सेल ऑफ गुड्स? गुड्स डिस्ट्रीब्यूटेड एट फ्री सैंपल, विड्रॉन फॉर पर्सनल यूज, लॉस्ट बाय फायर एंड लॉस्ट बाय फायर इन शॉर्ट. देखो पहला तो गुड्स डिस्ट्रीब्यूटेड एज फ्री सैंपल. व्हाट इज द एंट्री फॉर गुड्स डिस्ट्रीब्यूटेड एज फ्री सैंपल? एंट्री इट इज एडवर्टाइजमेंट टू गुड्स डिस्ट्रीब्यूटेड एज फ्री सैंपल्स. ये आपको पता है क्यों ये किया? एडवर्टाइजमेंट इज माई एक्सपेंस एंड गुड्स जा रहा है बिजनेस में से. बेसिकली गुड्स आर डिक्रीजिंग, परचेज का जो एक्सपेंस है वो डिक्रीज हो रहा है इन अ वे. यस ऑर नो? आपने एडवर्टाइजमेंट का खर्चे के सामने अगर कैश दिया होता तो कैश जाता बिजनेस में से. यहाँ पे आपने गुड्स दिया है तो गुड्स जा रहा है बिजनेस में से. बराबर है? अभी इसको आप एडजस्टमेंट में कैसे दिखाओगे? मुझे बताओ एडवर्टाइजमेंट क्या है बिजनेस का? पीएनएल अकाउंट डेबिट साइड. बराबर है? पीएनएल अकाउंट डेबिट साइड. और ये गुड्स क्या होता है? गुड्स का मतलब स्टॉक होता है, करेक्ट? तो आइडियली स्टॉक में से लेस करना चाहिए अपने को. यस ऑर नो? स्टॉक में से लेस करना चाहिए. बट स्टॉक कब कैलकुलेट होता है? व्हेन डू वी कैलकुलेट द क्लोजिंग स्टॉक? We discussed it in the first adjustment. At the end of the year. So, क्या ये distribution of sample end of the year में हुआ है? No. ये तो बीच में हुआ है. Yes or no? तो हम लोग क्या करते हैं, वो stock तक wait नहीं करते हैं. हम लोग purchase में से ही less कर देते हैं. जो purchased goods है ना, समझो आपने 1 lakh का goods खरीदा, 1 lakh का goods खरीदा, ये आपका purchase हुआ. Okay? इस परचेज में से 10,000 का गुड्स आपने सैंपल्स के फॉर्म में दे दिया. तो जरा सोच के बताओ, ये जो 10,000 का गुड्स सैंपल्स में दिया है, हैव यू सोल्ड दीज गुड्स और हैव यू गिवन देम फ्री ऑफ कॉस्ट फॉर एडवर्टाइजमेंट? सैंपल्स फ्री ऑफ कॉस्ट. फ्री ऑफ कॉस्ट फॉर एडवर्टाइजमेंट, याद है? सैंपल्स फ्री ऑफ कॉस्ट जाते हैं. तो नाउ परचेज और सेल मैचिंग कंसेप्ट याद आ रहा है? कौन सा गुड्स परचेज में दिखता है? विच एक्सपेंस वी शो इन परचेज? ओनली दोज गुड्स विच वी हैव सोल्ड. ओनली दोज गुड्स विच वी हैव सोल्ड. सो 1 lakh का जो परचेज है उसमें से हैव वी सोल्ड द एंटायर लॉट? नो. वी हैव सोल्ड हाउ मच? ओनली 90,000. आइडियली 10,000 किधर चला गया? एडवर्टाइजमेंट में चला गया. तो हम लोग क्या करते हैं, परचेज में से लेस करके
उसको घुसा देते हैं एडवर्टाइजमेंट, परचेज में से लेस करके उसमें डाल देते हैं, उसको डाल देते हैं एडवर्टाइजमेंट में. क्यों एडवर्टाइजमेंट में? क्योंकि वो डायरेक्ट एक्सपेंस नहीं है, वो इनडायरेक्ट एक्सपेंस. व्हाट इज अ डायरेक्ट एक्सपेंस? इफ इट इज डायरेक्टली रिलेटेड टू परचेज एंड प्रोडक्शन, ट्रेडिंग डेबिट वाला. व्हाट इज इनडायरेक्ट एक्सपेंस? एंसिलरी एक्सपेंस, कभी कभी होता है, थोड़ा लेस इम्पॉर्टेंट एक्सपेंस. उसमें कम ज्यादा किया, चेंजेस किया तो भी ज्यादा प्रॉब्लम नहीं आएगा परचेज सेल एक्टिविटी को, वो होता है. तो आपने अगर 1 लाख का परचेज किया, आपने गुड्स खरीदा, उसमें से आपने 10,000 का गुड्स डिस्ट्रीब्यूट कर दिया, तो जरा सोच के बताओ, इज इट अ डायरेक्ट एक्सपेंस और एन इनडायरेक्ट एक्सपेंस? दैट 10,000 मतलब कौन सा परचेज दिखना चाहिए? ओनली द गुड्स विच यू हैव सोल्ड, ओनली द गुड्स विच यू हैव सोल्ड. सो और कहीं जा रहा है गुड्स, सैंपल्स में जा रहा है, ड्रॉइंग्स में जा रहा है, लॉस हो रहा है, तो ये सब परचेज रिलेटेड एक्सपेंस तो है नहीं. ये सब क्यों निकाल देते हैं हम लोग परचेज में से? इसका सिंपल सा लॉजिक है, टू फॉलो द मैचिंग कंसेप्ट स्ट्रिक्टली. व्हाई यू नीड टू डू दैट? सपोज आपने 1 लाख का परचेज किया, ठीक है, इसमें से आपने 60,000 के गुड्स सैंपल्स में दे दिए, तो आपने सेल कितने का किया है? खाली 40 का सेल किया है, बराबर. तो अगर मैं ये ना करूं, चलो ये सैंपल वाला एडजस्टमेंट ना करूं, तो क्या हो जाएगा? इधर परचेज दिखेगा 1 लाख और सेल दिखेगा 40,000, चलो नो प्रॉफिट नो लॉस बेसिस पे. तो 1 लाख का परचेज और 40 का सेल, मेरे को लगेगा क्या हुआ? ग्रॉस लॉस हो गया, चलो दुकान बंद करते हैं. क्योंकि परचेज एक्सपेंस में तो रिडक्शन पॉसिबल नहीं है, परचेज रिड्यूस करेंगे तो सेल्स कम हो जाएंगे, तो ग्रॉस लॉस हो गया तो दुकान बंद करनी पड़ेगी. बट इज दिस द सिचुएशन? Is this the correct way? क्या 1 लाख का परचेज हुआ है मेरा? क्या मैंने वो 1 लाख के गुड्स 40,000 में सेल किए हैं? नहीं. इस 1 लाख में से 60,000 कहाँ चले गए थे? सैंपल्स में चले गए थे. तो अब मैं अगर चेक करूं तो मेरा एक्चुअल परचेज इज 40,000 एंड एक्चुअल सेल्स आर 40,000. सो ठीक है, परचेज हुआ है उतना ही सेल हुआ है, नेक टू नेक चल रहा है, नेक्स्ट ईयर कर लेंगे प्रॉफिट. तो अगर मैं सैंपल्स नहीं निकालता तो मुझे गलत पिक्चर मिल रहा है परचेज और सेल्स के मैचिंग का. आर यू अंडरस्टैंडिंग? नेक्स्ट ईयर 1 लाख का परचेज किया, उसमें से मैंने 10,000 के गुड्स ही दिए सैंपल. इस साल मैंने 60,000 के गुड सैंपल में दिए हैं, नेक्स्ट ईयर सपोज मैं 10,000 के गुड सैंपल में देता हूं और सेल बाकी का कर देता हूं, 90,000 का सेल हो गया. तो इज माई, अगर मैं ये सैंपल माइनस करूंगा तो मेरा परचेज सेल का मैचिंग हो रहा है अभी 90-90, 40-40. आर यू अंडरस्टैंडिंग? अगर मैं सैंपल का गुड माइनस नहीं करूंगा परचेज में से तो मुझे पूरा परचेज दिख जाएगा, पूरा परचेज 1 लाख का ऊपर ही पड़ा रहेगा और मुझे ग्रॉस प्रॉफिट ग्रॉस लॉस का रॉन्ग पिक्चर दिखेगा. I won't be able to conclude कि मेरा बिजनेस अच्छा कर रहा है कि बुरा. Should I shut down my business or should I carry on my business? Because I remember told you, अगर आपका बिजनेस ग्रॉस लॉस कर रहा है तो आप बिजनेस का दुकान बंद, क्योंकि ग्रॉस लॉस से प्रॉफिट में आना बहुत डिफिकल्ट है. परचेज रिलेटेड एक्सपेंस आप कम नहीं कर सकते, लेकिन अगर आपको मालूम है कि भैया ये परचेज है ही नहीं, ये तो साला सैंपल के लिए दिया था, या ये परचेज है ही नहीं, ये तो लॉस. चलो एक और एग्जांपल लो, आपने 1 लाख का गुड्स परचेज किया था, 1 लाख का गुड्स परचेज किया था जिसमें से इस साल 60,000 का गुड्स आर लॉस्ट बाय फायर. आपका 60,000 का गुड्स आर लॉस्ट बाय फायर और आपने बाकी का 40,000 का बेच दिया, वो सेल हो गया. तो मुझे आइडियली बताओ परचेज का एक्सपेंस कितना होना चाहिए? Should it be 1 lakh or should it be 40,000? 40,000, right? Can I show purchase expense as 1 lakh? Have I sold goods worth 1 lakh? बात समझ में आ रही है कुछ? 1 lakh में से 60,000 क्या हो गए? Lost by fire हो गए.
So loss by fire is a direct expense or an indirect expense? Indirect मतलब क्या वो हर साल तो होगा नहीं या होगा तो भी कम ज्यादा होगा, सेम टू सेम होने वाला नहीं है, तो मैं उसको निकाल के इनडायरेक्ट में डाल दूंगा 60,000. तो ऊपर मेरा परचेस कितना दिखेगा 40 और इधर सेल भी 40, मैच हो गया. लेकिन अगर मैं ये नहीं करता अब क्या होगा, 1 lakh का परचेज और 40,000 का सेल, तो मेरे को लगेगा बिजनेस में ग्रॉस लॉस है, चलो दुकान बंद करते हैं और चले जाते हैं गांव, बिजनेस करके कोई फायदा नहीं है. बट इज दैट द सिचुएशन? इज दैट लॉस गोइंग टू हैपन एवरी ईयर? इज दैट फ्री सैंपल गोइंग टू हैपन एवरी ईयर ऑफ द सेम अमाउंट? इट मे रिड्यूस, इट मे इंक्रीज, इट इज नॉट गोइंग टू रिमेन द सेम. आर यू गेटिंग द पॉइंट? सो व्हेनेवर वी हैव एनी इनडायरेक्ट एक्सपेंस ऑफ गुड्स, इनडायरेक्ट एक्सपेंस ऑफ गुड्स का मतलब क्या, अगर आपने गुड्स एडवर्टाइजमेंट के लिए दिया, अगर आपका गुड्स लॉस्ट हो गया, अगर आपका गुड्स ड्रॉइंग्स में चला गया, घर पे चला गया, तो इन सभी सिचुएशन में आप क्या करते हो, उनको परचेज में से माइनस कर देते हो, परचेज एक्सपेंस में से माइनस कर देते हो. परचेज में से माइनस करने का रीजन समझ आ रहा है? परचेज में से माइनस क्यों किया? सो दैट अपने को मैचिंग कंसेप्ट फॉलो हो परचेज और सेल का, मैचिंग, जितना परचेज उतना सेल, तो करेक्ट ग्रॉस प्रॉफिट ग्रॉस लॉस मिले और हर साल आप कंपेयर कर सको. तो नेक्स्ट 4 एडजस्टमेंट्स, चारों के चारों सेम है, ऑल 4 एडजस्टमेंट्स आर सेम. देखो पहला वाला है गुड्स डिस्ट्रीब्यूटेड एज सैंपल्स. देखो गुड्स डिस्ट्रीब्यूटेड एज सैंपल, इसका एंट्री क्या होता है, एडवर्टाइजमेंट टू गुड्स, राइट? सोचो एडवर्टाइजमेंट डायरेक्ट एक्सपेंस है कि इनडायरेक्ट एक्सपेंस? इनडायरेक्ट एक्सपेंस है, तो पीएनएल डेबिट में दिखना चाहिए. ये हो गया एक इफेक्ट एडवर्टाइजमेंट का. और क्या दिया है आपने एडवर्टाइजमेंट में, कैश दिया है कि गुड्स दिया है? गुड्स दिया है, तो परचेज के एक्सपेंस को कम कर दो, परचेज में से निकालो पीएनएल में डालो, ट्रेडिंग में से रिमूव करो पीएनएल में डालो, डायरेक्ट में से रिमूव करो इनडायरेक्ट में डालो. बात समझ आई? ऐसा क्यों किया? सो दैट मैचिंग फॉलोज स्ट्रिक्टली ऑन द अपर साइड, ट्रेडिंग साइड. मैचिंग इज फॉलोड स्ट्रिक्टली ऑन द ट्रेडिंग साइड, सो दैट यू कम टू नो वेदर यू आर मेकिंग ग्रॉस प्रॉफिट्स और ग्रॉस लॉस. इज दैट क्लियर? तो कैन आई एक्सप्लेन लॉस बाय फायर अगेन? आई मिस दैट पार्ट. यू केम लेट. व्हाई? सॉरी, आई वोक अप लेट. वीडियो advertisement PNL debit, okay, advertisement PNL debit, and what is the second effect? तो अभी मैंने बताया परचेज में से लेस करना है आपको, डायरेक्ट एक्सपेंस को कम करना और इनडायरेक्ट में दिखाना है. तो एडवर्टाइजमेंट में से, सॉरी परचेज में से कम करो और एडवर्टाइजमेंट में दिखाओ, परचेज में से कम करो और एडवर्टाइजमेंट में दिखाओ. परचेज को कम करने के बदले वी शो इट ऑन ट्रेडिंग क्रेडिट. और एक आइटम हम लोग ऐसे करते हैं परचेज में से कम करने के बदले ट्रेडिंग क्रेडिट, व्हाट इज दैट? क्लोजिंग स्टॉक. सेम वे, वो भी परचेज में से कम करने के बदले ट्रेडिंग क्रेडिट में दिखाते थे, ये भी परचेज में से कम ही होगा. हायर स्टैंडर्ड्स में आप परचेज में से कम ही करने वाले हो, यहाँ पर खाली प्रेजेंटेशन के लिए ट्रेडिंग क्रेडिट में दिखा. ट्रेडिंग क्रेडिट मतलब वो परचेज का एक्सपेंस कम हो रहा है. परचेज में कौन सा परचेज दिखना चाहिए, वापस बोल रहा हूँ, परचेज में कौन सा परचेज दिखना चाहिए? एरा गेरा नथु गेरा सब, कि जो गुड्स बेचा हुआ है वही, जो गुड्स बेचा वही जिसका सेल हुआ है वही परचेज में दिखना चाहिए, बाकी सब पीएनएल में डाल देने का. ऐसा करके आप अपना मैचिंग स्ट्रिक्टली अदर कर रहे हो, फॉलो कर रहे हो, और आपको ग्रॉस प्रॉफिट ग्रॉस लॉस की एग्जैक्ट इन्फॉर्मेशन मिलती जाएगी. इज दिस क्लियर? I'll explain. ये चारों का concept सेम है. देखो next वाला देखो. Advertisement के बाद we have goods withdrawn for personal use. What is goods withdrawn for personal use? What is the entry for goods withdrawn for personal use? Drawings to cash or goods. Cash नहीं, goods. Goods withdraw. Drawings to goods withdrawn for personal use. Cash capital. Capital में से minus. हाँ, एक मिनट. ड्रॉइंग्स टू गुड्स विड्रॉन फॉर पर्सनल यूज. कैश विड्रॉ करते हो तो ड्रॉइंग्स टू कैश, गुड्स विड्रॉ करते हो तो ड्रॉइंग्स टू गुड्स. ये पता है सबको?
अभी आपने साल में 1 लाख का परचेज किया, जिसमें से 20,000 का गुड्स आप घर पे लेके गए, तो क्या वो परचेज का एक्सपेंस है कि नहीं, सोच के बताओ। नहीं है तो क्या करना है, उसको हटाओ परचेज में से। परचेज में से हटाने के बदले क्या करने का, ट्रेडिंग क्रेडिट। परचेज में से माइनस करने के बदले ट्रेडिंग क्रेडिट में डाल दो। अब सोचो क्यों विड्रॉ किया, क्यों लेके गए गुड्स, वेयर आर द गुड्स बीइंग नाउ, पर्सनल यूज मतलब ड्रॉइंग्स क्या करते हो आप, कैपिटल माइनस, कैपिटल में से माइनस, तो ये हो गया दूसरा इफेक्ट। यही ड्रॉइंग्स के जगह एडवर्टाइजमेंट होता तो then कैपिटल में से लेस नहीं करना है, लेकिन कहाँ दिखाना है वो एडवर्टाइजमेंट, कहाँ दिखता है, पीएनएल अकाउंट डेबिट, पीएनएल अकाउंट, ऐड टू एडवर्टाइजमेंट इफ यू हैव एनी एडवर्टाइजमेंट, ओके, या फिर डायरेक्टली लिख दो एडवर्टाइजमेंट, बट जाएगा पीएनएल डेबिट क्योंकि इनडायरेक्ट एक्सपेंस था। ये क्या होगा, कैपिटल में लेस क्योंकि ड्रॉइंग्स था। वैसे ही गुड्स लॉस्ट बाय फायर, तीसरा वाला भी सेम है, थर्ड एडजस्टमेंट दिख रहा है उसके नीचे, गुड्स लॉस्ट बाय फायर अनइंश्योर्ड। What is the entry for goods lost by fire? It is lost by fire to what? Lost by fire to? Goods lost by fire. आपने 1 लाख का purchase किया, उसमें से 20,000 का goods lost by fire हो गया. Tell me, is this your actual purchase? No. No. So remove it. Remove करने के जगह कहाँ दिखाने का? Credit side. Trading account, credit side. गुड्स में से रिमूव करने के जगह ट्रेडिंग अकाउंट क्रेडिट साइड। अब सोचो कहाँ गया गुड्स, कहाँ गया गुड्स, क्या ड्रॉइंग्स हुआ है या एडवर्टाइजमेंट हुआ है कि लॉस बाय फायर हुआ है, क्या हुआ है, लॉस बाय फायर। अभी व्हाट इज लॉस बाय फायर फॉर अ बिजनेस, इट इज अ डायरेक्ट लॉस, इनडायरेक्ट एक्सपेंस, इनडायरेक्ट लॉस, इनडायरेक्ट, ओके, इनडायरेक्ट एक्सपेंस। ऑल लॉसेस आर इनडायरेक्ट बिकॉज दे आर नॉट गोइंग टू हैपन एवरी ईयर। विल यू हैव लॉस बाय फायर एवरी ईयर, रोज जाके माचिस से गुड जलाओगे क्या हर साल, not going to be possible, होने वाला ही नहीं है। तो indirect irregular expense, तो वो trading में नहीं दिखता है, वो PNL में दिखता है। indirect expense loss by fire कहाँ दिखा दोगे आप, PNL debit side। बात समझ आ रही है क्या कर रहे हैं यहाँ पे, जो खर्चा purchase का है, purchase का जो expense है वो कौन सा है, direct है ना। चलो एक सिंपल सा example लो कि मैंने 1 लाख का गुड्स परचेज किया, ठीक है, इसमें से 20,000 का गुड्स हो गया लॉस्ट बाय फायर, तो लॉस्ट बाय फायर भी एक एक्सपेंस है और परचेज भी एक एक्सपेंस है, ये आपको मालूम है, परचेज भी एक्सपेंस है, लॉस्ट बाय फायर भी एक्सपेंस है। तो मैं ये लॉस्ट बाय फायर करता ही नहीं हूं, कुछ ऐसे ही रहने देता हूं, परचेज को 1 लाख ही रहने देता हूं, और ऑब्वियसली 20 का लॉस हो गया तो सेल हुआ है 80 का, तो ऐसे ही दिखा देता हूं, चलो 1 लाख का परचेज 80,000 का सेल, वुड दैट बी राइट, 20 का एक्सपेंस इसके अंदर ही पड़ा है, लॉस इसके अंदर पड़ा हुआ है, लॉस तो रिकॉर्ड हो गया, लॉस टू शो इट सेपरेटली, व्हाई सेपरेटली, दैट इज माय क्वेश्चन, पर एक्चुअल में वो गुड्स लॉस आ चुका है, लॉस हो चुका है, तो यहाँ पे ग्रॉस लॉस दिखेगा मुझे, और ग्रॉस लॉस देखने का मतलब आप बोलोगे की भैया दुकान बंद, क्योंकि परचेज एक्सपेंस तो आप कम नहीं कर सकते, परचेज एक्सपेंस कम करोगे तो सेल कम हो जाएगी, लेकिन अरे बंधु ये आपका 1 लाख का परचेज एक्सपेंस है ही नहीं, एक्चुअली 1 लाख में से 20,000 तो क्या हो गया, डिस्ट्रॉय हो गया है बाय फायर, इसको हटाओ, ये हर साल थोड़ी होगा, इस साल हुआ है, एवरी ईयर थोड़ी होने वाला है, तो एक्चुअल परचेज एक्सपेंस कितना है आपका, ओनली 80,000। अब समझ आ रहा है कुछ, तो एक्चुअल परचेज एक्सपेंस ही दिखाना है, एक्चुअल परचेज एक्सपेंस मतलब क्या, जो गुड्स आपने सेल किया है उतना ही परचेज दिखाओ, जैसे क्लोजिंग स्टॉक बच गया उसको भी निकाल दो, लॉस बाय फायर जल गया उसको भी निकाल दो, एडवर्टाइजमेंट के लिए गया, सैंपल के लिए गया उसको भी निकाल दो,
घर पे लेके गए उसको भी निकाल दो, ये सब चीजें हम लोग परचेज में से रिमूव कर देते हैं. Why do we remove them from purchase? Because we are supposed to show only the actual goods which have been sold. Only the actual goods which have been sold. Because only then you will be able to compare your gross profits correctly over the years. Ab better hai kuch? So, four adjustments. Fourth wala main kar raha hu discuss. Pehle teen dekh lo. Goods distributed as samples. Bolo mere ko. Kya hoga effect? Goods distributed as samples. One effect is what? P&L debit, that's your advertisement. And ek effect to common hai. What is that? Trading credit ka matlab kya? Less from purchase. Purchase expense kam kar rahe ho. Usko dikhane ke liye khali trading credit dikha rahe. Baki aapka purchase expense kam ho raha hai. Baat samajh aayi? Usma account ka naam kya aayega trading credit mein? Same, buy goods. Lost by fire, buy goods withdrawn for personal use. Same account. So, when we credit by trading, this will have no effect on the balance sheet, but we'll make a change in the PNL. Only the expenses, no change in the balance sheet. Only the expense. Because I told you, na, closing stock to baad mein milega. Closing stock to baad mein. It's like this. Aapne 1 lakh ka goods purchase kiya, usmein se 20,000 ka sample mein de diya. और बाद में लास्ट में 10,000 का गुड्स क्लोजिंग स्टॉक में बच गया. ऐसा है, आपने 70,000 का गुड्स बेच दिया, 70,000 का गुड्स सेल कर दिया. तो दिस इज हाउ योर ट्रेडिंग अकाउंट विल लुक. परचेज 1 लाख माइनस 20 सैंपल, ये चला जाएगा एडवर्टाइजमेंट में पीएनएल डेबिट, ये चला जाएगा एसेट में क्योंकि नेक्स्ट ईयर का एक्सपेंस है क्लोजिंग स्टॉक, और ये सेल बाकी का आपने 70,000 का बेच दिया. 70 का परचेज, 70 का सेल. 10 का निकाल दो खर्चे में से, डाल दो एडवर्टाइजमेंट में इनडायरेक्ट, और 20 का दे दो एडवर्टाइजमेंट में, और 10 का डाल दो स्टॉक में क्लोजिंग स्टॉक. वो बचा हुआ अनसोल्ड गुड्स फॉर द ईयर. गॉट इट? सो ऐसे साल में जितने भी अबनॉर्मल आइटम्स हो रहे हैं आपके, एडवर्टाइजमेंट हो रहे हैं, गुड्स विड्रॉन हो रहे हैं, जो भी बेचा नहीं है, इन शॉर्ट जो भी बेचा नहीं है, वो सब गुड्स निकल जाएगा परचेज, वो सब गुड्स परचेज में से रिमूव कर देने का. ओके, खाली परचेज से रिमूव करने के बदली, माइनस करने की बदली, वी विल शो इट ऑन क्रेडिट साइड. प्रेजेंटेशन वाइज थोड़ा अलग है, मीनिंग इज वन एंड द सेम. परचेज में से लेस ही हो रहा है. सो इंस्टेड ऑफ शोइंग इट लाइक रिटर्न्स दैट वी यूज्ड टू डू, दैट इज परचेज रिटर्न्स, एक्चुअली इट इज हैपनिंग दैट वे ओनली, बट वी विल शो इट ऑन द क्रेडिट साइड. Purchase returns के जैसा ही है, खाली इधर क्रेडिट में दिखा है, सेम थिंग. सो एडवर्टाइजमेंट का दो इफेक्ट समझे आपको. व्हाट आर द टू इफेक्ट्स ऑफ एडवर्टाइजमेंट? वन इज पीएनएल डेबिट, इनडायरेक्ट एक्सपेंस एडवर्टाइजमेंट. एंड ट्रेडिंग क्रेडिट मतलब क्या? इनडायरेक्टली वी आर सब्ट्रैक्टिंग फ्रॉम परचेज, परचेज के एक्सपेंस को कम कर रहे हैं. व्हाट अबाउट गुड्स लॉस्ट बाय फायर? What are the two effects of goods lost by fire? Subtract from purchase के जगह क्या दिखाना है? Trading credit. And lost by fire कहाँ दिखेगा? P&L debit. Lost by fire will be P&L debit. ये भी same है. Trading में से खर्चा कम करो, P&L में दिखाओ. Trading में से कम करो, P&L में दिखाओ. क्योंकि ये goods बेचा नहीं है तुमने. Okay? है खर्चा, है नो डाउट. बोथ आर खर्चा ओनली. परचेज इज ऑल्सो खर्चा एंड लॉस बाय फायर इज ऑल्सो खर्चा. बट खर्चा अलग नेचर का है, वो डायरेक्ट है, ये इनडायरेक्ट है. वो अलग इंडिकेटर दे रहा है बिजनेस का, ये अलग इंडिकेटर दे रहा है. ऊपर वाला खर्चे को आप कम नहीं कर सकते, नीचे वाला खर्चे को आप कम कर सकते हो, अवॉइड कर सकते हो. ओके, यू विल स्टिल बी इन प्रॉफिट्स. सो इसीलिए डायरेक्ट से हटाओ, इनडायरेक्ट में डालो. फिर आता है आपका गुड्स विड्रॉन फॉर पर्सनल यूज. गुड्स विड्रॉन फॉर पर्सनल यूज का एक इफेक्ट क्या होगा? गुड्स विड्रॉन फॉर पर्सनल यूज लेस फ्रॉम कैपिटल, ट्रेडिंग क्रेडिट लेस फ्रॉम कैपिटल हो जाएगा ये टाइम. एंड ट्रेडिंग क्रेडिट तो है ही, वो लेस फ्रॉम परचेज वाला तो रेडी पड़ा हुआ है. यहाँ पे कैपिटल में से क्यों माइनस किया? ओनर लेके गया, ओनर लेके गया तो डायरेक्टली ड्रॉइंग्स कैपिटल में से माइनस कर दो. इट इज नॉट एन एक्सपेंस, एक्सपेंस है ही नहीं. आपने परचेस किया 1 लाख, उसमें से ओनर लेके गया 10,000, तो
कैपिटल डेबिट ड्रॉइंग्स हो गया एंड नेट नेट परचेज 90,000 दिख जाएगा आपको ट्रेडिंग में जो गुड्स आपने सेल किया ऑटोमेटिकली. गॉट इट. So direct capital. में तब जाएगा when it used, spend it for some business purpose. This is when to personal use, ना घर पे चला गया सीधा कैपिटल में से drawings. उसके बाद एक और दिया हुआ है गुड्स लॉस्ट बाय फायर बट इंश्योर्ड. याद है इसकी जर्नल एंट्री हम लोग करते थे 5,000 का गुड्स लॉस्ट हुआ है उसमें से 3,000 क्लेम मिल गया है. व्हाट इज द एंट्री फॉर दैट सर? इट विल बी बैंक राइट. इंश्योरेंस क्लेम एडमिट नॉट रिसीव एडमिटेड है तो एंट्री क्या होता था लॉस्ट बाय फायर इंश्योरेंस क्लेम टू गुड्स लॉस्ट बाय फायर. याद आ रहा है ये 5,000 का गुड्स लॉस्ट हुआ है उसमें से 2,000 का फायर में चला गया 3,000 का क्लेम मिलने वाला है 3,000 का क्लेम मिलने वाला है तो लॉस इज 2,000. रिमेंबर दिस. हेलो. अब इसको फाइनल अकाउंट्स में कैसे डालोगे? ये और ऊपर वाला लॉस बाय फायर सिमिलर है खाली एक एडिशन किया है यहाँ पे मैंने क्लेम का. अब ये क्लेम का कैसे दिखाओगे? देखो एसेट. हाँ वाई एसेट? फॉर because it is yet to be received. So can you tell me overall items how will you fit it in your final account? Loss by fire कहाँ जाएगा? Trading account credit. ये पहले loss by fire. P&L debit. ये जो goods loss by fire है ये क्या हो रहा है? 5,000 का goods. Trading credit. ये trading credit. तो trading credit कितना minus होगा? 5,000. Trading credit will subtract 5,000. Full 5,000 का goods गया है trading credit. तो subtract full 5. But क्या actual loss is of 5? No. No. Out of that, how much claim you will recover? 2,000. Claim is 3. Yeah. Loss is how much? 2. So P&L debit how much you will show? 5. P&L debit. 2,000. इसमें क्या करोगे? Subtract from purchase 5 and loss the and P&L debit. P&L debit loss 5. ये आता है सबको समझ में आ गया? अभी आपको लगा कि चलो पूरा लॉस हो गया 5 का. बाद में पता चला कि क्लेम भी मिलने वाला है इंश्योरेंस कंपनी से 3,000 आ जाएगा. तो इज योर लॉस 5,000 और 2,000? विल योर लॉस इंक्रीज और डिक्रीज? डिक्रीज. सो व्हाट यू विल डू, यू विल पास दिस एंट्री इंश्योरेंस क्लेम टू लॉस. इंश्योरेंस क्लेम टू लॉस ये दोनों को आप क्लब करते हो तो ये एंट्री मिलती है ऊपर वाली जो आप जर्नल में करते थे. आपने क्या किया? पहले लॉस टू गुड्स पूरा लॉस हो गया. अभी जितना क्लेम मिल रहा है उतने से क्या होगा? एसेट बढ़ेगा और लॉस घटेगा. एसेट बढ़ेगा और लॉस घटेगा. तो क्लेम बढ़ा, एसेट बढ़ा और लॉस कम हो गया 3,000. तो अभी फाइनली लॉस कितना है आपका? 2,000. तो P&L डेबिट कितना दिखना चाहिए अभी लॉस? 2,000. How 2,000 you got it? Because now there is some claim. Claim नहीं होता तो 5,000. Claim है तो उतना लॉस कम हो जाएगा ना आपका. Claim है समझो पूरा claim में कि पूरा का पूरा claim होता, पूरा का पूरा claim होता तो परचेज में से लॉस कुछ है ही नहीं तो पूरा का पूरा वैल्यू एसेट में दिख जाएगा इन द फॉर्म ऑफ क्लेम. गेटिंग इट? व्हाट इफ देयर वाज नो क्लेम? व्हाट इफ द क्लेम वाज निल? तो फिर नथिंग इन एसेट, पूरा लॉस पीएनएल डेबिट, पूरा ट्रेडिंग क्रेडिट परचेज में से माइनस.
And what if the claim is 3,000 now? What if the claim is 3,000? So what you will do now? Trading credit पहले कितना minus करोगे? Purchase में से कितना minus करोगे? 5,000. Purchase में से पूरा 5, क्योंकि direct पर वो goods क्या आपने बेचा है? वो 5,000 का goods have you sold it? No, तो remove it from purchase. Purchase से remove करने के बदले trading credit full 5. Getting it? अगर उसमें से 3,000 claim मिलने वाला है, तो loss कितना हुआ? 2,000. How much will go to P&L debit as your loss? 2,000. And remaining 3 will become what? Asset. Why asset? Because cash is coming. मिलने वाला है पैसा. What if there was no claim? पूरा लॉस 5,000. ट्रेडिंग क्रेडिट में तो 5 ही है, क्योंकि वो समझ में आ रहा है गुड्स बेचा नहीं है आपने, बेचा हुआ गुड्स ही परचेज में दिखता है. तो 5,000 का गुड्स तो गया डिस्ट्रॉयड बाय फायर, तो रिमूव इट फ्रॉम परचेज ट्रेडिंग क्रेडिट. खेलना किसमें? पीएनएल डेबिट और एसेट. अगर कुछ क्लेम नहीं है, कुछ क्लेम नहीं है तो पूरा 5 पीएनएल डेबिट में जाएगा. अगर पूरा क्लेम है तो ट्रेडिंग क्रेडिट में जाएगा और एसेट में जाएगा. पीएनएल डेबिट में कुछ जाएगा एज अ लॉस? नथिंग. और अगर 3,000 क्लेम है, 2,000 लॉस है तो 3,000 विल गो टू एसेट, 2,000 विल गो टू पीएनएल डेबिट. व्हाट इफ 1,000 इज लॉस एंड 4,000 इज क्लेम? 1,000 विल गो टू पीएनएल डेबिट एज योर लॉस, 4,000 विल गो टू एसेट. जितने से क्लेम बढ़ रहा है उतने से लॉस घटेगा, जितने से लॉस घटेगा उतने से क्लेम बढ़ेगा. ये सेम ही चलने वाला है. Sir, why is it trading and not PNL for goods? Yes, loss by fire. हाँ, तो एक इफेक्ट पीएनएल में गया ना लॉस का. ट्रेडिंग में से माइनस करना पड़ेगा ना परचेस गुड्स जा रहे हैं ना गुड्स. सपोज फर्नीचर लॉस बाय फायर होता, चलो फर्नीचर लॉस बाय फायर होता तो एंट्री क्या होती है? फर्नीचर डेड. जल गया तो कम हो गया. तो यहाँ पे गुड्स लॉस बाय फायर, वी आर टॉकिंग अबाउट गुड्स. तो गुड्स क्या है? परचेज में, परचेज में से निकालो. बराबर, वहीं पे है ना पूरा गुड्स खरीदा हुआ. क्लोजिंग स्टॉक तो एकदम एंड में वैल्यू होगा कॉस्ट मार्केट पर, वो बचा हुआ गुड्स है, उसमें कुछ लॉस नहीं हुआ, पहले ही लॉस हो गया. तो परचेज में से रिमूव करो, रिमूव फ्रॉम परचेज, शो इट अंडर पीएनएल डेबिट. गॉट इट? और क्लेम है तो एसेट्स. तो ऑल फोर एडजस्टमेंट्स का एक इफेक्ट सेम है. क्या आपने वो आइडेंटिफाई किया? कहीं पर भी गुड्स जा रहा है, वेदर इट इज सैंपल कहाँ जाना चाहिए सेकेंड इफेक्ट? फटाफट, व्हाट इज गुड्स गिवन एज सैंपल? कम ऑन, पीएनएल डेबिट, एडवर्टाइजमेंट, यस और नो? Indirect expense, advertisement में दिया, उधर डाल दो. What if the goods are lost by fire? No insurance. One effect is definitely going to be trading credit. Purchase में से less. Second effect, PNL debit. What about goods withdrawn for personal use? One effect is definitely trading credit. Minus from capital. You search for the reason, where are the goods now? Advertisement है तो PNL debit, loss by fire है तो PNL debit, drawings है तो less from capital. What if the goods are sometimes जेठालाल बागा को salary देता है,
तो बागा की सैलरी है 20,000। बागा आया, बोला सेठ जी मेरे को ये महीने सैलरी नहीं चाहिए, मेरा मोबाइल खराब हो गया, मेरे को आप 20,000 का मोबाइल दे दो। जेठालाल बोलेगा ठीक है ये लो मोबाइल। तो उसने क्या किया, सैलरी के बदले कैश दिया कि मोबाइल दिया, गुड्स दिया। तो एंट्री क्या बनती है आपकी, सैलरी टू गुड्स। क्या करोगे इसकी इफेक्ट सोचो, ट्रेडिंग क्रेडिट क्योंकि ये नॉर्मल परचेज नहीं है, नॉर्मली सोल्ड गुड्स नहीं, एंड पीएनएल डेबिट। व्हाई, सैलरी में ऐड कर दो, बिकॉज सैलरी इज द एक्सपेंस, इनडायरेक्ट एक्सपेंस। What if you give good for charity or donation? Remember, देते हो आप कभी कभी। Sir, if it would be wages instead of salary, then it will be trading credit as well as trading debit. Trading credit as well as trading debit. Absolutely right. Trading credit because you are reducing it from purchase, and trading debit में you will add it to wages. Perfect. Okay. अगर wages के लिए दिया है, perfect. What about charity or donations? Only trading credit. Same, trading credit or charity donation कहाँ जाता है? PNL debit. तो जिस समझ में आ रही है, purchase में कौन सा purchase दिखता है? Only the goods which you have sold. बाकी सबको remove करो और जो actual reason था उसमें डाल दो। Salary है तो salary में डालो, advertisement में डालो, loss है तो loss में डालो, wages है तो wages में डालो, चैरिटी है तो चैरिटी में। और अगर इंश्योरेंस क्लेम है तो क्या करोगे, एसेट साइड क्लेम हो जाएगा और लॉस बढ़ेगा कि कम हो जाएगा, लॉस विल रिड्यूस एसेट विल इंक्रीज। ओके, 5,000 के गुड्स में से 3,000 क्लेम है तो 3,000 एसेट, 2,000 पीएनएल डेबिट लॉस। 5,000 के गुड्स में से 4,000 इज क्लेम तो 4,000 एसेट, 1,000 लॉस पीएनएल डेबिट। सो ट्रेडिंग अकाउंट वोंट गेट इन्वॉल्वड एनीवेयर ओवर हियर, राइट? ट्रेडिंग तो होने ही वाला है, वो तो गुड्स का एक इफेक्ट पड़ा ही है ना ऊपर। वी सबट्रैक्टेड फ्रॉम पुट इट इन द क्रेडिट फ्रॉम परचेस, क्रेडिट साइड 5,000 तो लिखना ही है। हां, फिर अगर कुछ क्लेम नहीं है तो पूरा 5 पीएनएल डेबिट। ओके, अगर 1,000 क्लेम है तो 4 इन पीएनएल, 1 इन एसेट। अगर 2,000 क्लेम है तो 3 इन पीएनएल, 2 इन एसेट। 3,000 क्लेम है तो 2,000 इन पीएनएल, 3,000 इन एसेट। सेकंड जो पार्ट है ना 5,000, उसका ब्रेकअप है, वो थोड़ा पार्ट पीएनएल थोड़ा पार्ट एसेट। पहला इफेक्ट तो कांस्टेंट ही है, गुड्स गया मतलब परचेज में से लेस, ट्रेडिंग क्रेडिट। गॉट दैट? बढ़े आगे, नेक्स्ट वन, स्टॉक ऑफ स्टेशनरी। वी जस्ट नाउ यस्टरडे वी डिड प्रीपेड एक्सपेंसेस। You remember what are the two effects of prepaid expense? What are the two effects of prepaid expense? ज़्यादा pay कर दिया। Subtract from the expense and asset. Just like closing stock. तो साल में आपने stationery खरीद लिया है, pay कर दिया है, समझो 1,000 rupees, pencil, pen, sharpener, eraser, files, 1,000 rupees का stationery खरीद लिया। उसमें से यूज हुआ है खाली 800, यूज हुआ है खाली 800, तो कितना बच गया, 200 बच गया। तो मुझे बताओ वो 200 क्या है, बच गया, इसीलिए उसको बोलते हैं स्टॉक, उसी का मतलब होता है प्रीपेड। तो स्टॉक ऑफ स्टेशनरी का मतलब होता है प्रीपेड स्टेशनरी, इट इज वन एंड द सेम। 200 rupees आपने ज्यादा खर्चा कर दिया ना, इसका मतलब 1,000 का खरीदा, वापरा खाली 800 का, तो 200 का भी काम आएगा। When you will use next that year. Next year. So what are the two effects of prepaid expense? Less from expense and asset. So what are the two effects of stock of stationery? Less from stationery and assets. Same thing. Stock या prepaid are one and the same thing. याद है मैंने क्लोजिंग स्टॉक के वक्त भी बताया था, स्टॉक एंड प्रीपेड आर वन एंड द सेम, बचा हुआ। तो स्टॉक ऑफ स्टेशनरी देख के कंफ्यूज मत हो जाना। स्टॉक ऑफ स्टेशनरी का अर्थ क्या होता है, स्टॉक ऑफ स्टेशनरी का अर्थ क्या होता है, प्रीपेड स्टेशनरी। तो आपको मैं बोलूं साल का स्टेशनरी का खर्चा आपने पे कर दिया है 1,000,
लेकिन यूज हुआ है खाली 800, एक्चुअल खर्चा इज ओनली 800, पे कर दिया 1000, तो 200 रुपया बच गया ना प्रीपेड। प्रीपेड क्या करते हो, व्हाट डू यू डू प्रीपेड एक्सपेंस, इसमें से लेस कर दोगे प्रीपेड स्टेशनरी। एंड सेकंड इफेक्ट कहां दिखाओगे, एसेट, एसेट में दिखा दोगे प्रीपेड स्टेशनरी। बात समझ आई, प्रीपेड स्टेशनरी या स्टॉक इज वन एंड द सेम थिंग। अपना एक्चुअल एक्सपेंस दिखना चाहिए पीएनएल में, व्हाट इज द एक्चुअल एक्सपेंस, 800,000 पहले खरीदा था, यूज कितना किया 800, तो वही एक्चुअल एक्सपेंस, 200 बच गया वो नेक्स्ट ईयर काम आए। बात समझ आई, स्टॉक ऑफ स्टेशनरी या प्रीपेड स्टेशनरी इट इज वन एंड द सेम। एडवर्टाइजमेंट सस्पेंस आई टेक लेटर ऑन, एडवर्टाइजमेंट सस्पेंस आई टेक लेटर ऑन। Now come to the last adjustment for today, that is bad debt. Then we'll move to the problems. All videos on? All videos on, all of you. मेरे को बोलो bad debt की journal entry क्या होती है? Bad debt to debtor. Bad debt to debtor. Bad debt to debtor. समझो bad debt to debtor हो गया 5,000, okay? तो ये रिकॉर्डेड है, ये रिकॉर्डेड है, बैड डेट टू डेटर रिकॉर्डेड है। तो इसकी पोस्टिंग कैसे होगी, आपको याद है पोस्टिंग लेजर में बैड डेट में क्या लिखते थे, टू डेटर 5,000, और डेटर में क्या आता था, बाय बैड डेट 5,000। उसके बाद ट्रायल बैलेंस बनेगा, तो ट्रायल बैलेंस में दिखेगा आपको ये बैड डेट बाय जो भी है लास्ट में by PNL, ये transfer हो जाता है। Bad debt is an expense, right? Bad debt is an expense. So where do you transfer that bad debt? PNL. तो अंत में ये 5,000 PNL में चला जाएगा, और debtor में समझो there was a balance, तो balance letters से 50,000 थे, उसमें से 5,000 bad हो गए, तो by balance CD 45. तो ये आपका trial balance में चला जाएगा, debtor 45 और बैड डेट 5। ये बात समझ में आई, बैड डेट टू डेटर, बैड डेट में टू डेटर, डेटर में बाय बैड डेट, फिर ट्रायल बैलेंस बनाया, ट्रायल बैलेंस में डेटर हो गया 50 का 45 हो गया और आपका बैड डेट आ गया 5। अभी एक्चुअल सम में कहां डालोगे, वेयर डू यू शो डेटर फ्रॉम ट्रायल बैलेंस, वेयर डू पुट डेटर, वेयर डू पुट बैड डेट, पीएनएल डेबिट। तो बैड डेट किधर जाएगा, तो पीएनएल डेबिट, सबको पता चल गया ये। अभी सेकेंड आइटम दैट इज कॉल्ड एज फर्दर बैड डेट, फर्दर बैड डेट क्या बोलते हैं, फर्दर बैड डेट, फर्दर बैड डेट का मतलब होता है एफबीडी, या इसको एनबीडी भी बोलते हैं, न्यू बैड डेट भी बोलते हैं, एनबीडी या एफबीडी, फर्दर बैड डेट। इट सिंपली मीन्स अनरिकॉर्डेड बैड डेट, it simply means unrecorded bad debt. So what is the journal entry for bad debt? Bad debt to debtor. So what is the journal entry for unrecorded bad debt? Bad debt to debtor. Bad debt to debtor. इसको खाली FBD बोलते हैं, FBD to debtor. Let us say further bad debt हो गया 3,000. Okay? अब क्या ये normal process का long route follow करेगा unrecorded bad debt? कहाँ घुसाओगे इसको, फाइनल अकाउंट। कैसे घुसाओगे इसको फाइनल अकाउंट, ऐड टू बैड डेट, ऐड टू सबट्रैक्ट फ्रॉम डेटर, ऐड टू बैड डेट तो सही बोला, क्योंकि 5 से बैड डेट हो गया अभी 8,000, सबट्रैक्ट फ्रॉम डेटर। व्हाई सबट्रैक्ट, डेटर बढ़ेगा कि कम होएगा, कम होगा, अगर बढ़ेगा कम हो रहा, क्लिक नहीं हो रहा है ना, सिंपली थिंक व्हाट इज डेटर, डेटर इज एन एसेट, एसेट का फंडा याद है, बढ़ता है तो डेबिट, घटता है तो क्रेडिट, इधर घट रहा है ना तो क्रेडिट, क्रेडिट है मतलब माइनस, समझा। लायबिलिटी का क्या फंड है, बढ़ती है तो क्रेडिट, घटती है तो डेबिट। एसेट का क्या फंड है, बढ़ता है तो डेबिट, घटता है तो क्रेडिट। इज दिस क्लियर, तो इधर डेटर कम हो रहा है, इसके लिए मैंने क्रेडिट दिया ना, तो माइनस फ्रॉम डेटर, आर यू अंडरस्टैंडिंग दिस। सो हाउ विल यू प्रेजेंट इट इन योर सम, suppose this is your PNL account, PNL account में what will you do, two bad debt, कितना था bad debt, original bad debt 5, कहाँ से टपका, trial balance से टपका, are you all with me, plus
फर्दर बैड डेट कितना हो गया 3. टोटल बैड डेट कितना हो गया अभी 8000 हो गया. और ये मेरा बैलेंस शीट है, ये एसेट साइड है. इधर मैं लिखूंगा डेटर, व्हाट इज माय वैल्यू ऑफ डेटर 45. दिख रहा है ये कहां से टपका 45? फ्रॉम ट्रायल बैलेंस. ये ट्रायल बैलेंस 45,000 दिख रहा है डेटर. माइनस एफबीडी फर्दर बैड डेट कितना है 3000. अभी डेटर कितने का हो गया 42,000. समझा कैसे 42? Why did I subtract only 3 and why not 8 from debtor? We already subtracted 5,000. 5,000 was recorded one. Na upar wale se aaya. Dikh raha nahi ye. Shuruaat mein debtor 50 tha. From there it became 45. Now from 45 it became 42. Are you all understanding? So ye wale sab mein bhi FBD we can use as short form. Yes, you can use short forms. In final accounts, FBD can be used as OS, PP and FDD. FBD can be used. Sir, can you explain this again? Bad debts kya tha? Recorded tha pehle se bad debt to debtor. Entry for bad debt was bad debt to debtor. Ye raha 5,000. Ye dikh raha 5,000. Bad debt to debtor. Ye journal mein tumne record kiya hoga na, journal proper mein. Phir journal proper se ledger mein gaya hoga. Bad debt mein to debtor. डेटर में बाय बैड डेट. फिर ये बैड डेट का क्लोजिंग बैलेंस पीएनएल में गया योर एंड पे. डेटर का बैलेंस कैरी फॉरवर्ड हुआ बिकॉज इट वॉज एन एसेट. ये लेजर बंद किया 12 महीने का. फिर तुमने ट्रायल बैलेंस बनाया. ट्रायल बैलेंस में लिस्ट डाल दी बैलेंसेस की. तो जब बैलेंस की लिस्ट डाली तो बैड डेट का बैलेंस कितना जाएगा उसमें 5,000. बराबर है. और डेटर का बैलेंस कितना जाएगा 45,000. फिर इसके बाद तुमने फाइनल अकाउंट बनाया तो फाइनल अकाउंट में ये डेटर कहाँ जाएगा एसेट. एसेट. और ये बैड डेट कहाँ जाएगा पीएनएल डेबिट. पीएनएल डेबिट. बराबर है. यहां तक क्लियर है. डेटर गया एसेट में 45 और बैड डेट गया पीएनएल डेबिट में 5. बराबर है. ट्रायल बैलेंस से फिर मैं बोला कि एक और एडजस्टमेंट में दिया है अनरिकॉर्डेड बैड डेट. Unrecorded bad debt. Unrecorded bad debt का मतलब further bad debt. LP entry. Same entry. Unrecorded bad debt is same bad, further bad debt. Entry तो same है ना, bad debt to debtor. लेकिन अभी क्या वापस खोलू ledger, वापस bad debt, वापस debtor सब खोल के वापस post करूं मैं? वो मैं नहीं करूंगा. No. सीधा VIP entry in the final account. So how will I put this VIP entry of further bad debt in the final account? Subtracted from debtor 3,000. Correct. Because 5,000 has been previously subtracted. Already subtracted 5. So now and 3. PNL debit. And PNL debit mein kya hona chahiye? Bad debt mein add ho jayega. Ye bhi bad debt hai, ye bhi bad debt hai. FBD aur bad debt do alag cheez nahi hai. Bad debt hi hai. Farak kya hai? Ek recorded hai, ek unrecorded. Baat samajh aayi? Okay, yes sir. Comfortable in this point, all of you? Yes. अब आता है NRDD, ओके, न्यू रिजर्व फॉर डाउटफुल डेट. नाउ व्हाट डू यू मीन बाय न्यू रिजर्व फॉर डाउटफुल डेट? अंडरस्टैंड, मेरे को डेटर क्या बोला है कि मैं आपको 42,000 दे दूंगा क्योंकि ऑलरेडी एक तो बैड डेट हो गया है. डेटर बोल रहा है मैं आपको 42,000 दे दूंगा, लेकिन मैं बड़ा ही कंजर्वेटिव हूं. आई एम वेरी कंजर्वेटिव. मैं डर डर के बिजनेस करता हूं, ओके. तो मेरे को लगता है ये साला बोल रहा है 42,000 देगा, लेकिन मेरे को लगता नहीं है इसका लक्षण नहीं लगता है, लायक नहीं लगता है. मेरे को लग रहा है ये नेक्स्ट ईयर 40 देगा, मेरे को 2000 और कम देगा, 2000 और कम देगा. समझ रहे हो आप? डेटर ने बोला है मैं आपको कम दूंगा. नहीं, डेटर तो अभी 42 पे ही दिख रहा है. बैड हो गया वो तो बोल दिया भाई मैं नहीं दे पाऊंगा, गया पैसा. बैड इज गॉन. नाउ आई फील कि भैया शायद ये पैसा जाने वाला है, ये 2000 फ्यूचर में जाने वाला है. ये मेरे को नहीं देगा ये 2000, मेरे को लगता है इसका लक्षण देख के लगता है ये साला पार्टी मना लेगा, मेरे को पैसा नहीं देगा. तो ये 2000 रुपए जाने वाला है मेरा. तो मैं क्या करूंगा, आई विल क्रिएट अ रिजर्व फॉर बैड डेट. ये आपने ट्रायल बैलेंस में किया था, तब मैंने आपको बोला था, याद है, रट्टा मारो. डेटर का रिजर्व इज क्रेडिट बैलेंस, क्रेडिटर का रिजर्व इज डेबिट बैलेंस.
रिजर्व फॉर डाउटफुल डेट्स, रिजर्व फॉर डाउटफुल डेट्स, ओके। तो वो हम लोग अभी क्रिएट करेंगे। कब क्रिएट करेंगे? फाइनल अकाउंट बनाते वक्त। फाइनल अकाउंट बनाते वक्त हम लोग कैसे क्रिएट करते हैं? इसकी एंट्री होती है पीएनएल टू आरडीडी, इसको एनआरडीडी बोलते हैं। पीएनएल टू एनआरडीडी 2000, पीएनएल टू एनआरडीडी 2000। मतलब क्या करेंगे? ये पीएनएल में इधर और लॉस बता देंगे 2000 का, पीएनएल में और लॉस बता देंगे 2000 का। ऑलरेडी बैड तो हुआ था 5-3 का, फर्दर बैड हुआ था 8000 का, तो लॉस था ही, और एक लॉस दिखा देंगे 2000 का, पीएनएल को डेबिट कर देंगे, 2000 का लॉस दिखा देंगे, एंड ये क्रिएट करेंगे एनआरडीडी। एनआरडीडी क्या है? एनआरडीडी इज अ लायबिलिटी, एनआरडीडी इज अ लायबिलिटी ऑफ 2000, एनआरडीडी इज अ लायबिलिटी ऑफ 2000। तो इंस्टेड ऑफ वेटिंग फॉर द नेक्स्ट ईयर, मैंने क्या किया? अभी ही लॉस दिखा दिया। अब मेरा टोटल लॉस कितना हो गया ये साल का? व्हाट इज माय टोटल लॉस ड्यू टू पूरा बैड डेट का पूरा कार्यक्रम? व्हाट इज माय टोटल लॉस? 5+3+8+2 10,000। ये पूरा पीएनएल डेबिट में 10,000 का लॉस दिखा दिया। सर एनआरडीडी वुड बी लायबिलिटी। एनआरडीडी अभी सुनो, एनआरडीडी में क्या करूंगा? इट इज अ लायबिलिटी, इट इज अ लायबिलिटी। व्हाट डिड आई डू? प्रॉफिट को कम किया, लायबिलिटी बढ़ा दिया। प्रॉफिट को कम किया, लायबिलिटी बढ़ा दिया। आप आउटस्टैंडिंग एक्सपेंस में वही करते हो, ऐड टू एक्सपेंस और लायबिलिटी, क्योंकि फ्यूचर में देना बाकी है। यू रिमेंबर आउटस्टैंडिंग एक्सपेंस, क्रेडिट परचेज ऑफ गुड्स, क्रेडिट परचेज ऑफ गुड्स, यू रिमेंबर? ऐड टू परचेज एंड ऐड टू क्रेडिटर, इट्स अ लायबिलिटी। तो क्या हुआ? परचेज का खर्चा बढ़ा और लायबिलिटी बढ़ी ना, फ्यूचर में पैसा जाने वाला है। वैसा ही आप ऐसे सोच रहे हो कि खर्चा बढ़ रहा है, पीएनएल डेबिट, खर्चा बढ़ रहा है और लायबिलिटी, लायबिलिटी मतलब जाएगा, पैसा जाएगा फ्यूचर में। उधर पैसा जा रहा था, इधर डेटर जाएगा, बोथ आर एसेट्स। उधर पैसा जा रहा है, इधर डेटर जाएगा। उधर पैसा कम होने वाला है, इधर डेटर कम होने वाला है। तो आरडीडी आपकी एक लायबिलिटी है, आप एडवांस में क्रिएट कर दोगे सोच के कि भैया ये शाणा फ्यूचर में पैसा नहीं देगा। और प्रेजेंटेशन प्रेजेंटेशन प्रेजेंटेशन, सुनो ध्यान से भाई और बहनों, प्रेजेंटेशन के लिए ये आरडीडी एनआरडीडी आप लायबिलिटी में ना दिखा के कैसे करोगे? डेटर में से माइनस करके दिखा दो। तो क्या इसका मतलब डेटर कम हो गए अभी के अभी? नहीं बेटा, नहीं, डेटर अभी भी 42 है। आपको लगता है कि शायद कम पैसा देंगे, वो लायबिलिटी है, बट आपने अभी से डेटर में से माइनस करके प्रेजेंटेशन के लिए दिखा दी। ये कोई आपका फाइनल अकाउंट्स पढ़ेगा तो उसको क्लियर इंडिकेटर मिलेगा कि डेटर आपको 42 नहीं, अभी 40 देने वाला है, 40 पकड़ के चलो। ओके, नाउ कट टू नेक्स्ट ईयर। नेक्स्ट ईयर में ये जो एनआरडीडी है, पहला एनआरडीडी क्या किया मैंने समझ में आया? एनआरडीडी न्यू रिजर्व, एनआरडीडी का फुल फॉर्म है न्यू रिजर्व फॉर डाउटफुल डेट्स, न्यू रिजर्व फॉर डाउटफुल डेट्स, एनआरडीडी न्यू रिजर्व फॉर डाउटफुल डेट्स। मैंने क्या किया? अपना प्रॉफिट को कम किया और एक नया रिजर्व क्रिएट किया डाउटफुल डेट्स का, और ये रिजर्व मेरा लायबिलिटी है। लायबिलिटी में ना दिखा के मैंने डेटर में से माइनस किया, डेटर में से माइनस करके दिखा दिया प्रेजेंटेशन। ठीक है, अब गम्मत देखो नेक्स्ट ईयर क्या होगा। नेक्स्ट ईयर ये डेटर ने एक्चुअली मेरे को 2000 कम दिया। जब मैं डेटर से पैसा लेने गया, बोला डेटर भाई आपका 42,000 पेंडिंग है, चलो पैसा लाओ। डेटर बोला सॉरी सॉरी, मैं 40,000 ही दे सकता हूं। मैंने बोला ठीक है ला दे। तो उसने क्या किया नेक्स्ट ईयर? एक्चुअली बैड डेट किया। मैंने बोला देखा, बोला था 2000 नहीं देगा और नहीं दिया। अभी नेक्स्ट ईयर बैड डेट हो गया। व्हाट इज द एंट्री फॉर बैड डेट? बैड डेट टू डेटर, बैड डेट टू डेटर। कितना मारूंगा बैड डेट टू डेटर? 2000, यस और नो? यू ऑलरेडी पास दैट एंट्री, सो बैड डेट का नहीं किया, आरडीडी का किया। ओके, आरडीडी का एंट्री किया है। ओके, अब देखो कैसा दिखेगा, ऐसा दिखेगा।
this is RDD account and this is bad debt account. RDD मैंने लास्ट ईयर क्रिएट किया था, कितने का 2000 का क्रिएट किया था, ये दिख रहा है, ये एंट्री है PNL टू RDD. तो PNL में मैंने दिखाया ये RDD प्लस करके टू RDD, और RDD में क्या दिखा होगा, बाय PNL दिखा होगा 2000 लास्ट ईयर, ये बना होगा, ये लायबिलिटी है तो ये बना होगा टू बैलेंस कैरिड डाउन 2000, फिर ये साल में ये बना होगा बाय बैलेंस ब्रॉट डाउन 2000. It is a liability of last year. Are you all with me till this point? PNL to RDD. मैंने last year के end में create किया. तो PNL to RDD का मतलब क्या? Profit and loss को debit किया, expense बताया और RDD account में डाल दिया transfer करके. तो PNL account ये रहा, PNL account में आ गया ना to RDD. Posting. Final accounts में डाला था मैंने direct. तो PNL अकाउंट में 2RDD और NRDD अकाउंट में आया होगा बाय PNL या NRDD अकाउंट करेस्पॉन्डिंग एंट्री. फिर ये 2 बैलेंस CD ये लास्ट ईयर जब बंद हुआ होगा तभी ये सीन होगा, करंट ईयर के बिगिनिंग में ये दिख रहा होगा बाय बैलेंस BD 2000 बिकॉज इट्स अ लायबिलिटी. लास्ट ईयर का क्लोजिंग लायबिलिटी बिकम्स दिस ईयर का ओपनिंग लायबिलिटी, लास्ट ईयर का क्लोजिंग कैपिटल बिकम्स दिस ईयर का ओपनिंग कैपिटल, लास्ट ईयर का क्लोजिंग लोन बिकम्स दिस ईयर का ओपनिंग लोन. कैरी फॉरवर्ड होता है ना एसेट और लायबिलिटी नेक्स्ट ईयर में. एसेट और लायबिलिटी डू नॉट गेट ट्रांसफर टू एनी अकाउंट, दे गेट कैरीड फॉरवर्ड, यू नो दैट राइट. सो ये बाय बैलेंस BD दिख रहा है 2000 RDD में अभी सेकेंड ईयर में नेक्स्ट ईयर में, और कितना बैड डेट हुआ 2000 का. तो एंट्री कैसे पोस्ट करोगे बैड डेट टू डेटर की, बैड डेट में आएगा टू डेटर और डेटर में आएगा बाय बैड डेट, बराबर है. और अंत में नॉर्मली बैड डेट कहां ट्रांसफर होता है, योर एंड पे PNL में. तो नॉर्मली व्हाट डू वी राइट, बाय PNL, डेप्रिसिएशन में लिखते हो बाय PNL, एक्सपेंस में लिखते हो बाय PNL, राइट. बट क्योंकि आपके पास RDD था तो क्या करोगे आप, ये बैड डेट में बाय PNL नहीं लिखोगे, बाय RDD लिख दोगे 2000, यहां चेंज हो जाएगा और RDD में आ जाएगा टू बैड डेट 2000. ये जर्नल वाला पार्ट है, थोड़ा कॉम्प्लिकेटेड है. ओके, मैं आपको सिंपल लैंग्वेज में समझाऊं तो क्या हुआ, सिंपल लैंग्वेज में आपने प्रीवियस ईयर में 10000 का लॉस कर दिया. कैसे 10000 का लॉस, 5 का बैड डेट, 3 का नया बैड डेट, 2 का NRDD का लॉस, ठीक है. अब क्योंकि आपने ये NRDD का लॉस ये साल कर दिया, क्या वापस ये लॉस नेक्स्ट ईयर होगा 2000 का, नहीं होगा. तो अभी नेक्स्ट ईयर क्या होगा, नेक्स्ट ईयर जब आप PNL बनाओगे, नेक्स्ट ईयर जब आप PNL बनाओगे और आपका बैड डेट हुआ है कितना 2000 ना, यहाँ पे 2000 हुआ था ना बैड डेट, उसमें से ये RDD माइनस हो जाएगा, जो लास्ट ईयर का NRDD था ना 2000, वो ये साल का ORDD बन जाएगा 2000, एंड योर नेट लॉस वुड बी जीरो, एंड योर नेट लॉस वुड बी जीरो. तो बेसिकली क्या हुआ, जो 2000 का लॉस प्रीवियस ईयर में आपने दिखा दिया है, वो 2000 का लॉस नेक्स्ट ईयर में नहीं दिखेगा. कुछ मैजिक नहीं है, RDD इज नो मैजिक. जो फ्यूचर का लॉस होने वाला था वो ये साल में दिखा दिया, तो फ्यूचर में अभी वो लॉस नहीं होगा. तो सर आपने तो 2000 का RDD रखा था, अगर उसने 3000 का बैड डेट कर दिया होता तो हो सकता है 3000 का भी बैड डेट हो सकता है, तो मेरा फ्यूचर में कितना लॉस दिखेगा अभी, टोटल बैड डेट 3000 का हुआ है समझो. मेरे को लगता था 2000 नहीं देगा, लेकिन साला नेक्स्ट ईयर 3000 नहीं दिया, तो भी मेरा नेट लॉस कितना दिखेगा अभी, 1000. Why 1000? RDD बनाया था. RDD बनाया था, तो जितने का RDD आप पहले बना के रखते हो उतने से आपका बैड डेट का लॉस कम हो जाता है, सिंपल. What if we made a reserve for doubtful debt and the next year we didn't incur that? We didn't incur that bad debt. Too much of optimism, but it is possible. But
bad debt okay. recovery will add. No, it is not recovery. कब होगा? जब bad होने के बाद पैसा देता है. ये तो बोल रही है कि bad ही नहीं हुआ. मैंने क्या किया था? मेरे को लग रहा था 2000 bad होगा, RDD बना दिया. अब ये साल bad debt हुआ ही नहीं. तो मेरा RDD में पैसा बच गया ना? So will be added back. We will add it back. To what? PNL. Profit में से ही निकाला था. PNL to RDD किया ना? Profit कम किया था, liability बढ़ाया था. अभी साला कुछ bad debt हुआ ही नहीं. उल्टा करो, liability कम करो, profit बढ़ा दो. तो एंट्री उल्टा हो जाएगा. RDD to PNL. RDD to PNL. तो इधर आ जाएगा by RDD 2000. By RDD 2000 like your game. Like your gain. ये कब होगा? बहुत रेयरली होगा, बहुत रेयरली होगा, बहुत रेयरली होगा. क्योंकि जब भी आप RDD क्रिएट करते हो तो आप 19-20 जजमेंट लेके ही क्रिएट करते हो, भैया इतना बैड डेट्स होने ही वाला है. समझा? तो 19-20 का फर्क होगा, ज्यादा फर्क नहीं होगा. ऐसा नहीं होगा कि साला पूरा RDD क्रिएट किया और ठन गोपाल कुछ हुआ ही नहीं. बैड डेट हुआ नहीं, बैड डेट तो ठीक है, अपना फायदा हो गया, वापस डाल दो PNL में. गेन है ना अपना. समझा कैसा गेन हुआ? लास्ट ईयर लॉस दिखाया था ना 2000 का PNL डेबिट करके. अरे ये RDD डेबिट किया था ना, PNL टू RDD डेबिट करके लॉस बताया था PNL को. तो अभी उल्टा करो, RDD टू PNL गेन कर दो वापस, रिवर्स इट. और मैं ही लो व्हाट डू वी पे इज पूरा 45,000. तो 45, हाउ कैन ही पे 45? 3 तो ऑलरेडी आर बैड. Yeah, but what if he gets the money and usko man badal jaye? No. See, 3 is already bad. If that money is being, that is bad debt recovery. That is a new income, PNL credit, bad debt recovery. Cash to bad debt recovery is the entry. That won't reflect anywhere in RDD or in bad debt or in PNL. Agar bad debt wala paisa aa raha hai, toh fir that is bad debt recovery, new income. You are not expecting. What you were expecting from him is 42. 42? वैसा वो बोल रहा है, यू आर एक्सपेक्टिंग 40, 2000 कम पे. तो अभी 2000 कम किया तो कुछ लॉस नहीं है, 3000 से बैड डेट हो गया तो 1000 का लॉस है. बट अगर कुछ बैड डेट ही नहीं हुआ तो पूरा 2000 का गेन हो गया तुम्हारा. तो बोलने का मतलब व्हेन यू क्रिएट एन RDD, लिसन वेरी केयरफुली, व्हेन यू क्रिएट एन RDD, व्हाट इज इट फॉर यू? इज इट अ लॉस और अ गेन? जब आप RDD क्रिएट करते हो तब लॉस हो रहा है. एंड व्हाट इज RDD फॉर द बिजनेस, एसेट और अ लायबिलिटी? तो ये लॉस हुआ, PNL डेबिट लॉस. इमेजिन लाइक क्रेडिट परचेज ऑफ गुड्स, एड टू परचेज, एड टू क्रेडिटर. तो ये लॉस बढ़ा और ये लायबिलिटी. खाली लायबिलिटी में ना दिखा के प्रेजेंटेशन के लिए डेटर्स माइनस. ये साल के एंड में RDD क्रिएट किया, लॉस बता के लायबिलिटी क्रिएट करके डेटर से माइनस करके दिखा दिया. अभी नेक्स्ट ईयर जो भी बैड डेट होगा, विल इट गो डायरेक्टली टू PNL? नो. उसको ये अपनी ढाल इधर डिफेंस क्रिएट करके रखा है RDD. इट विल हेल्प इन रिड्यूसिंग दैट लॉस इन द नेक्स्ट ईयर. RDD क्या करेगा नेक्स्ट ईयर, समझ में आ रहा है आपको? इट विल एक्ट एज अ कुशन बिटवीन योर बैड डेट एंड योर PNL. It will act as a cushion between your bad debt and your PNL. तो जो bad debt होगा वो पहले RDD absorb कर लेगा, उसके ऊपर कुछ extra loss हुआ तो that will go to PNL. That is a funda of RDD. Sir, what is the second and effect of ORDD? ORDD का second effect होगा ही नहीं. क्यों? क्योंकि what is ORDD? The one we have already created. Created in this year. What is closing stock? In the next year, expense. So trial balance में दिखता है opening stock, because it is already recorded. So NRDD is already recorded in this year. So next year का ORDD will appear in trial balance. So just one effect, that is less from the expense. It is already recorded now. So all in all, bad debt के चार items हो सकते हैं. Okay, one is bad debt, one is FBD. One is NRDD, one is ORDD. Out of this, bad debt and ORDD will appear in trial balance. इधर दिखेगा? Trial balance. Why trial balance?
Which items are shown in trial balance? Recorded. Bad debt record हो गया अपना देखा था ना example में 5000 rupees recorded था. So bad debt trial balance how many effect? One effect. Where do you show bad debt? बोलो. PNL debit. PNL debit side. समझो bad debt था 5000 in our example तो इधर आ जाएगा two bad debt 5000. अच्छा. One effect in trial balance that is PNL debit. Bad debt का part समझा recorded item bad debt. What is further bad debt? Adjustment. Unrecorded bad debt. So किधर appear होगा unrecorded है तो adjustment में appear होगा. What are the two effects of further bad debt? Add to bad debt and subtract from debtor. Add to bad debt. हमारा example में कितना था 3000. Add to bad debt. Add to bad debt. What is the second effect? Subtract debtor. Debtors में से minus debtors था I think अपना 45 minus FBD हो गया 3000. बराबर है? यहाँ तक clear सबको? NRDD किधर appear होगा? PNL debit and liability. Basically trial balance में की adjustment में. Where will you show your NRDD? Adjustment. Where will your NRDD be there in the question? In your trial balance or your adjustments? Adjustment. Adjustment. Obviously adjustment. क्यों? क्योंकि NRDD भी last में create होगा सब bad bad further bad मालूम पढ़ने के बाद. तो एकदम last में you create NRDD. So always it will appear in adjustment. So how many effects? Two effects. What are the two effects of NRDD? PNL debit and liability. PNL debit इधर add हो जाएगा और loss. अभी किया आपने 2000 का. 2000 का और loss adjust हो जाएगा. Yes? और second effect क्या है? Debtor में से वैसे तो liability है. लेकिन प्रेजेंटेशन के लिए क्या करना है सब्ट्रैक्ट फ्रॉम डेटर्स 2000 अब डेटर हो गया 40 बैड एफबीडी और एनआरडीडी दोनों माइनस ही करना है लेकिन दोनों का मीनिंग अलग अलग है आपको समझ में आ रहा है क्यों अलग है वन इज एक्चुअल लॉस वन इज योर लायबिलिटी फ्यूचर में शायद ये लॉस होगा इसके लिए लायबिलिटी बनाया होगा प्रोविजन बना के रख दिया फ्यूचर में डेटर कम होने वाला है तो ये प्रोविजन बना के रख दिया आपने एनआरडी फ्यूचर का लॉस ओके तो दो एक लायबिलिटी एक लॉस है तो लायबिलिटी में ना दिखा के डेटर में से माइनस करके दिखाने का और दूसरा इफेक्ट यहाँ पे लेस फ्रॉम डेटर अभी ओआरडीडी किधर व्हाट इज ओआरडीडी बेसिकली हाँ मतलब व्हाट इज दैट ओआरडीडी लास्ट ईयर का एनआरडीडी ये एग्जाम्पल में कुछ था लास्ट ईयर का रिजर्व क्रिएटेड कुछ नहीं था तो ये एग्जाम्पल में लेट अस अज्यूम ओआरडीडी इज नील तो यहाँ पे लेस ओआरडीडी इज नील तो आपका टोटल लॉस कितना हो जाएगा 10,000 व्हाट इफ योर ओआरडीडी वाज 4,000 We'll subtract 4,000 and what is our loss this year? 6,000. What do you mean by this ORDD of 4,000? Can you elaborate? What is this 4,000 ORDD? It is last. We would have made a reserve in the previous year of how much? 4,000. We would have 4,000 because we thought that this year 4 ka bad debt hoga. Lekin sala bad debt kitna ho gaya? 6,000. Huh? बनाया जो ये साल का ओआरडीडी बन गया लेकिन साला ये साल बैड डेट कितने का हुआ 5+3 8 तो नेट लॉस कितने का होगा 6,000 नेट लॉस 4 का होगा ना 8 का बैड डेट माइनस 4 का ओआरडीडी एंड 2000 हाँ भाई एनआरडीडी पे आता हूँ बट सीक्वेंस समझो ना क्रोनोलॉजी देखो क्रोनोलॉजी समझ में आ रही है लास्ट ईयर आपने एनआरडीडी क्रिएट किया था 4000
ये साल बैड डेट हो गया 8,000, तो कितने का एक्स्ट्रा लॉस बेयर करना पड़ा अपने को? 4 का, वो तो चिपक गया, 4 का लॉस हो गया अपना। और ये साल हमने नेक्स्ट ईयर के लिए कितना आरडीडी क्रिएट किया? 2000 का अभी और क्रिएट किया, तो टोटल लॉस कितना हुआ? 4 + 2 कैसा हुआ ये सिक्स, समझ में आया कुछ? लास्ट ईयर का 8 में से 4 कम हो गया, तो वो 4 तुमको मैं बाद में समझाता हूं, उनको टाइम लगेगा। तो 8 - 4 = 4000 बराबर है, और 4 + 2 एनआरडी इट बिकम 6000। अभी ये साल का एनआरडी नेक्स्ट ईयर क्या बने? ओआरडीडी। कितने का ओआरडीडी बनेगा? 2000. और कहां दिखेगा नेक्स्ट ईयर एडजस्टमेंट में कि ट्रायल बैलेंस में? ये या करंट ईयर का एनआरडी? ट्रायल बैलेंस। करंट ईयर का एनआरडी नेक्स्ट ईयर का ओआरडीडी बनेगा, तो ऑब्वियसली कहां दिखने वाला है? ट्रायल बैलेंस। व्हाई ट्रायल बैलेंस? बिकॉज नाउ इट हैज बीन रिकॉर्डेड ऑलरेडी, तो ट्रायल बैलेंस में दिखेगा। तो हाउ मेनी इफेक्ट्स इन द आंसर ऑफ नेक्स्ट ईयर? One, where it will reduce your loss of bad debt. Samjho, next year bad debt ho gaya 3000. Next year bad debt ho gaya 3000. Aur apna ORDD kitna pada hai? 2000. To bolo mere ko next year ka loss kitna? 1000 hoga. 1000 hoga. What if next year ka bad debt is 2000? Zero. लॉस इज जीरो, नो लॉस। इमेजिन दिस इज नेक्स्ट ईयर का पीएनएल डेबिट, नेक्स्ट ईयर का पीएनएल डेबिट, इधर आएगा बैड डेट 2000 माइनस ओआरडीडी कितना हो गया? माइनस ओआरडीडी कितना हो गया? 2000। ये लॉस जीरो हो गया, और नेक्स्ट ईयर वापस थर्ड ईयर के लिए आई विल क्रिएट एन एनआरडीडी। ये साइकिल तो चलाना ही है मेरे को, समझो। और 4000 का क्रिएट किया एनआरडीडी, और 4000 का, तो क्या होगा बिकॉज ऑफ एनआरडीडी? 4000 का लॉस, 4000 का लॉस, तो इधर प्लस एनआरडीडी, समझो एफबीडी निल है, एफबीडी इज निल, एनआरडीडी और 4000, सो व्हाट इज माय टोटल लॉस फॉर द नेक्स्ट ईयर? 4000। व्हाट विल दिस एनआरडीडी ऑफ नेक्स्ट ईयर विल बिकम इन द थर्ड ईयर? NRDD of second year will become what? ORDD in the third year. Are you understanding this cycle? Cycle क्या है? ये साल का NRDD becomes next year का ORDD. तो वो NRDD ने ये साल loss बताया अपने को, लेकिन next year वो loss को कम कर देगा. NRDD ये साल अपने को loss बताया, लेकिन next year वो loss को कम कर देगा. Next year का ORDD बन जाए. समझ में आ रही है बात? वापस नेक्स्ट ईयर एनआरडीडी क्रिएट करोगे, वो नेक्स्ट ईयर का एनआरडीडी उसका नेक्स्ट ईयर का ओआरडीडी, एंड द साइकिल विल कीप ऑन रिपीटिंग। इसका फायदा क्या हुआ? इसका फायदा क्या हुआ आपको समझ में आया? व्हाट इज द यूज, व्हाट इज द यूज, व्हाई आर वी डूइंग ऑल दिस मगजमारी? व्हाई आर वी डूइंग फॉर नेक्स्ट ईयर लॉस? हाँ, नेक्स्ट ईयर का लॉस अभी दिखा दिया, कंजर्वेटिज्म, कंजर्वेटिज्म। खराब मार्क्स आया है, खराब पेपर गया, अभी बोल दो, बाद में कम डंडे पड़ेंगे। अभी बोलोगे अच्छा अच्छा है, अभी एनआरडीडी क्रिएट ही नहीं किया, बाद में बैड डेट हुआ तो शेयर होल्डर जूता मारते हैं, ये साला आपको मालूम था तो पहले से प्रोवाइड क्यों नहीं किया? टोटल लॉस सेम ही है, आपको समझ में आ रहा है? टोटल लॉस एक्स्ट्रा नहीं हो रहा है, टोटल लॉस इज सेम, खाली आगे पीछे, आगे पीछे, प्रीवियस ईयर और नेक्स्ट ईयर, प्रीवियस ईयर और नेक्स्ट ईयर में एडजस्ट करके देखा। अच्छा, तो क्या ये रिजर्व, क्या ये प्रोविजन खाली बैड डेट्स के लिए क्रिएट करना है? इज दिस प्रोविजन टू बी क्रिएटेड ओनली फॉर बैड डेट्स? नो, यू कैन क्रिएट इट फॉर एनी डैम एक्सपेंस, यू कैन क्रिएट दिस प्रोविजन फॉर एनी डैम फ्यूचर एक्सपेंस। इफ यू फील फ्यूचर में एम्प्लॉय ज्यादा सैलरी मांगने वाला है, उसका प्रोविजन बना दो, उसको बोलते हैं रिजर्व फॉर सैलरी या प्रोविजन फॉर सैलरी। आपको लगता है फ्यूचर में टैक्स ज्यादा होने वाला है, टैक्स का बना दो, आप सोल में नहीं बनाते हो, कंपनीज बनाती है प्रोविजन फॉर टैक्स। आपको लगता है फ्यूचर में कोई रिटायर होगा, उसको पैसा देना है, तो प्रोविजन फॉर रिटायरमेंट। तो जो खर्चा आपको लगता है कि नेक्स्ट ईयर होने वाला है, उसका प्रोविजन बना दो नेक्स्ट ईयर, 10 साल का मत बनाना,
दस साल का प्रोविजन कोई नहीं बनाया था, एक साल का. नेक्स्ट ईयर कोई खर्चा होने वाला है, ऐसा लग रहा है बढ़ेगा, तो उसका प्रोविजन एडवांस में दिखा सकते हो. ओके, फिर नेक्स्ट ईयर वो खर्चे में से ये न्यू प्रोविजन बिकम ओल्ड प्रोविजन, न्यू प्रोविजन विल बिकम ओल्ड प्रोविजन और खर्चे को कम कर. Sir, I had a doubt. बोलो बोलो बोलो, सम ले लो सब लोग पहले, एक सेकेंड. हाँ, सम नंबर थ्री, ऑल ऑफ यू टेक सम नंबर थ्री. या व्हाट वाज द डाउट, कम ऑन, ड्रॉ द कॉलम्स. सो देन कांट समवन जस्ट मेक अ मैसिव अकाउंट फॉर रिजर्व ऑफ डाउटफुल डेटर्स जस्ट टू शो प्रॉफिट नेक्स्ट ईयर. Just to show profit next year. Very good point. Very good point. In fact, many of the companies do it on purpose. बड़ा शाना है, तू सीए बनेगा. Many of the companies do this on purpose के जान बूझ के extra RDD ये साल दिखा देते हैं just to influence the profit of next year. ये साल बड़ा सा रिजर्व क्रिएट कर लेंगे तो नेक्स्ट ईयर का ओआरडीडी बन जाएगा वो, और नेक्स्ट ईयर ये साल का प्रॉफिट ऑब्वियसली इंपैक्ट हो जाएगा, बट उसको अगर नेक्स्ट ईयर का प्रॉफिट बताना है बड़ा, ये साल का कम बताना है, जो भी हो उसकी मर्जी, फ्यूचर में उसको एक्सपेक्टेशन ज्यादा हो, प्राइस बूस्ट करना हो, नेक्स्ट ईयर उसको शेयर प्राइस बढ़ाना हो, पैसे की जरूरत हो, बेटी की शादी हो, वॉट एवर इज द केस, ही वॉन्ट्स मोर मनी, सो ही कैन डू दिस, रिड्यूस द प्रॉफिट्स ऑफ दिस ईयर एंड इन्फ्लुएंस द प्रॉफिट्स ऑफ नेक्स्ट ईयर बाय आरडीडी. Exactly. और ये 80-85% companies जानबूझ के ये झोल करती हैं इंडिया. In India they do it. They influence the RDD amounts. Okay? But then यहाँ पे CA का काम आता है. Auditors वगैरह यही काम करते हैं, चेक करते हैं कि आपको unshunned एकदम ज्यादा लेवल पे नहीं करना. वो भी ऑडिटर को पैसा खिला के चल जाता है, बट तुम लोग पैसे मत खाना, तुम लोग चेक करना. अनशंड अमाउंट पे आप रिजर्व क्रिएट नहीं कर सकते. आपको लगता है कि अगर बैड डेट 10,000 का होने वाला है तो ज्यादा से ज्यादा 9,000, 8,000, 12,000 इतने का आरडीडी होना चाहिए. ऐसा नहीं होना चाहिए कि बैड डेट 10 का है और आरडीडी 1,00,000 का क्रिएट करके रखते. दिस इज वे, दिस शुड नॉट हैपन इन द बिजनेस. गॉट इट सर. इफ द पर्सन गिव्स द मनी देन वी विल रिकॉर्ड ऑन क्रेडिट साइड ऑफ पीएनएल एंड सेकंड. दैट्स इट ना, ओआरडीडी है वो, वन इफेक्ट. ओके, अभी तो बोला करंट ईयर का एनआरडीडी बिकम्स नेक्स्ट ईयर का ओआरडीडी. Just one effect. Either PNL debit में से minus या PNL credit. PNL credit में आने का chance बहुत कम है. वो आएगा तब मैं बताता हूँ. Okay? पहले normal वाला effect समझे आपको, normal वाला effect. Bad debt कहाँ जाएगा तो PNL debit. Further bad debt भी जाएगा PNL debit. खर्चा add हो गया. और debtor में से minus because it is adjustment. NRDD क्या करना है? और loss हो गया. Loss को बढ़ाओ. है लायबिलिटी लेकिन डेटर में से माइनस करके दिखाओ. एंड ओआरडीडी क्या करना है तो लेस फ्रॉम एक्सपेंस, लेस फ्रॉम एक्सपेंस क्योंकि वो लास्ट ईयर का एनआरडीडी है, ये साल के खर्चे को कम करेगा. ले लो सम नंबर थ्री. अभी हर एक सम में ये चारों आइटम्स नहीं आएंगे, जो आएंगे वो लिखने का, जो नहीं आए वो नील बताता हूं मैं प्रॉब्लम के साथ. या वी व्हाट वाज द डाउट. What if the ORDD that we formed is so big in amount that it like cross, if our bad debts is 2000 and say our ORDD for this year is 5000 and say for the bad debts also is 2000 NRDD sab mila ke, then we'll have to do the formula pura ulta kyunki fir negative ho jayega na wo, uska matlab wahi hai jo Priyal ne bola abhi. Bad debt hua nahi ya bad debt kam hua to gain ho gaya na, bacha hua. मैंने 2000 का एनआरडीडी बनाया था और बैड डेट हुआ ही नहीं तो 2000 फायदा हो गया ना मेरा. तो वैसा ही 2000 का एनआरडीडी बनाया था और बैड डेट हुआ 1000 का फायदा हो गया तो क्रेडिट साइड पे बाय ओआरडीडी माइनस बैड डेट. वो कैसे करने का मैं बताऊंगा आपको प्रॉब्लम पे. क्रेडिट साइड पे दिखा देने का बाय ओआरडीडी माइनस बैड डेट. ओके, लॉस कम कर. आई शो इट टू यू. फिलहाल नॉर्मल वाला तरीका समझ लो, फिर हम लोग ऑपोजिट वाले पे जाते हैं. मार्क कर लो सब लोग फटाफट. ट्रायल बैलेंस ऑफ मिसेस कैथरीन, ट्रायल बैलेंस ऑफ मिसेस कैथरीन ऑन 31st March 2011, प्रिपेयर ट्रेडिंग पीएनएल एंड बैलेंस शीट. स्टॉक ऑन 1/4/2010, व्हिच स्टॉक इज दैट? अरे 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 अरे, ओपनिंग स्टॉक. हाउ कम क्लोजिंग?
We are doing it for 31st March 11 and this is 1/4/10. What is 1/4/10? Beginning of the year. So opening stock. So trading debit, right? TD. First expense of this year. Drawings kya hoga? Subtract from capital minus. Subtract from capital. Purchases kya hoga? Trading debit. Trading debit. Sales return kya hoga? Subtract from sales. Less sales from minus. Sales. Salaries kya hoga? Profit and loss. P&L debit. Rent and taxes kya hoga? P&L debit. P&L debit. PLD. Insurance kya hoga? P&L debit. Wages kya hoga? Trading account debit side TD. Building kya hoga? Asset. Carriage kya hoga? Trading debit. Kyun create trading debit? We assume that it is direct. Machinery kya hoga? Asset. Debtors. Asset. Investments. Asset. Cash in hand. Assets. Bad debt. ये कौन सा bad debt है? P&L debit. Is it recorded or unrecorded? Recorded. Are you sure? Yeah. So that will go to P&L debit. बराबर है? Discount allowed क्या होगा? P&L debit. Expense indirect. Capital क्या होगा? Liability. Sales क्या होगा? Trading credit. Purchase returns. Subtract from purchase. Bills payable. Liability. Commission. कौन सा commission है ये? जरा common sense use करो. Commission paid. Paid है कि received है? Budgets on the credit side of the trial balance. Commission received. Because it is on the credit side of trial balance, beta. So it is P&L credit. Samjha? Kya bola? Sorry. All of you. Expense and assets will be on the debit side of trial balance. Incomes and liabilities on the credit side of trial balance. Commission received. So P&L credit. Discount received? P&L credit. Interest? Kaun sa interest hai ye? Received. Pakka received hai? Income. So P&L credit. Creditors? Liability. Any doubt in trial balance? आपका FBD NRDD का मैं बाद में लेता हूँ लेक्चर के बाद जिसको डाउट है and all विदुषी if you have doubt you wait after the lecture we clear it out. Anyone else if you have doubt in FBD NRDD you wait. Stock on 31st March 2011 valued at cost price 34,000 which stock? Closing stock. Is it an expense of this year or next year? Next year. So क्या होगा effect? Trading credit and asset. Instead of deducting from purchase, show it on trading credit and asset. Write there TC slash A. All of you got that? Second adjustment. Provide for depreciation on building 2%, machinery 10%. Kya hota hai depreciation ka do? And asset. P&L debit expense and less from respective assets. Asset ka price kam ho gaya, value kam ho gayi and expense ho gaya business ka. Sorted all of you? First two adjustments clear. Third adjustment. Rent of 200 and salary of 100 were outstanding. Add to expense. Add. And in balance sheet also on the liability side we'll have to add. Absolutely right. Ek add to expense. Udhar likh do. Add to rent, add to salary. And second effect is liability. Liability. Add to rent, add to salary and liability. D wala. Interest on investment 500 due but not received manje kai? Income receivable. Aaj sabere kiya income receivable. Kama liya hai lekin milni baki hai. Milna chahiye. So add to asset. Add karna hai ki less? Add to P&L credit. Add to income and what? Add to asset. Why asset? Because we will receive in future. We have not yet received. It is like credit sale of good, debtor to sale. Sale is income, debtor is asset. Wohi hai income receivable. Ye P&L credit wale income mein add and asset. Milna baki hai. All of you got that? Likh do udhar add to
interest. Add to interest an asset. Add to interest an asset. So, but it is investment, right? So we'll add to investments. हाँ तो asset में you can add to investment. Investments तो ऐसे ये interest receivable है. Investment cannot be receivable. How can investment be receivable? Investment तो asset है. Can furniture be receivable? Can building be receivable? Can fixed deposit be receivable? No, they are all asset. Interest मिलना बाकी है. ऊपर दिख रहा है ना interest. 400 रुपया दिख रहा है interest. वो मिल चुका है. और मिलना चाहिए था 900. मिलना चाहिए था 900. मिला है 400. तो 500 रुपया belongs to this year. Add to income and assets. Assets में you can add to investment. I'll show you that. Provide reserve for doubtful debts 5% on debtor. What is this provide reserve for doubtful debts? NRDD. तो FBD है क्या कहीं adjustment में FBD? अच्छा ऊपर कहीं ORDD दिखा आपको trial balance में ORDD? No. तो ये सब में खाली दो ही item है. चार में से खाली दो ही आइटम है. क्या है? एक बैड डेट है. चार आइटम लिखे थे ना मैंने, कहां गए ये चार आइटम्स? बीडी, एफबीडी, एनआरडीडी एंड ओआरडीडी. ये चार आइटम्स में से यू हैव जस्ट टू आइटम्स इन द सम. व्हाट टू आइटम्स यू हैव? कैन यू रिकॉग्नाइज देम? बैड डेट्स एंड एनआरडीडी. बैड डेट्स है, एनआरडीडी है. तो बाकी दो को क्या अज्यूम करने का? निल, जीरो. ओके, फॉर्मूला लिख देने का. आई शो यू द फॉर्मूला ऑल्सो. पूरा लिख देने का, फिर जो है वो आइटम भरो, जो नहीं है वो निल कर दें. तो एनआरडीडी, व्हाट आर द टू इफेक्ट्स ऑफ एनआरडीडी? व्हाट आर द टू इफेक्ट्स ऑफ एनआरडीडी? ऐड टू डेबिट. ऐड टू द फॉर्मूला, और खर्चा बढ़ा दिया अपना. सबट्रैक्ट फ्रॉम डेटर्स. एंड सबट्रैक्ट फ्रॉम डेटर. इंस्टेड ऑफ शोइंग ऑन लायबिलिटी वी विल सबट्रैक्ट फ्रॉम डेटर. Instead of showing on liability, we will subtract from debtor. Instead of showing on liability, we will subtract from debtor. Why I am emphasizing so much? Remember very clearly, NRDD is not our expense. NRDD is our liability. Presentation के लिए हम लोग debtor से minus करके दिखा रहे हैं. याद रहेगा ये? Presentation के लिए debtor से minus करके दिखा रहे हैं. Actual में वो liability है. Debtor कम नहीं हुआ है अभी. Debtor next year कम होगा bad debt से. Goods of 1000 taken by Catherine for personal use but not recorded in the books. Goods withdrawn for personal use. आज किया ना goods का adjustment. Goods. एक effect damn sure. What is that? Trading credit. निकालो वहाँ से. And reason क्या है अभी? Drawings. Subtract from capital. Subtract from capital and trading credit. Like the, write that TC/cap minus. Now give the dots. Building पे one dot, machinery पे one dot, building पे one dot, machinery पे one dot, building one dot, machinery one dot, rent one dot, salary one dot. ये dot क्यों करवा रहा हूँ, याद आ रहा है कुछ? अंदर वाले कॉलम में प्लस माइनस करना है. वीडियोज ऑन चाहिए, नहीं तो आप बाहर वाले कॉलम में. रेंट एंड टैक्सेस दिया तो टैक्सेस से भी होगा. टैक्स का है? अच्छा ऊपर रेंट. हाँ वो रेंट एंड टैक्स का उसी पे डॉट. कॉमन अकाउंट है. रेंट एंड टैक्स में रेंट पड़ा हुआ है, उसी पे डॉट. रेंट एंड टैक्स उसी के अंदर रेंट है, उसी पे डॉट. सैलरी पे डॉट किया. बिल्डिंग वन, मशीन वन, रेंट एंड टैक्सेस वन, सैलरी वन. इंटरेस्ट कौन सा वाला इंटरेस्ट? क्रेडिट साइड पे दिख रहा है इंटरेस्ट. वीडियोज ऑन, लास्ट वार्निंग. इंटरेस्ट कौन सा वाला इंटरेस्ट? पीएनएल क्रेडिट वाला. उस पे डॉट ऊपर दिख रहा है, जो ट्रायल बैलेंस क्रेडिट साइड पर पुट अ डॉट. फिर डेटर्स पे डॉट. व्हाई डेटर्स पे डॉट? सबट्रैक्ट करना है एनआरडीडी दिखाने का. डेटर्स पे डॉट और फिर बस कैपिटल पे डॉट. कैपिटल पे डॉट इवन ऑन बैड डेट्स. या बैड डेट्स विल राइट द फॉर्मूला every sum, so if you don't put the dots it is fine, but kar sakte. Bad debt one dot, capital one dot, bad debt one dot, capital one dot, aur ek dot kar do investments pe. One more dot on investments. Why have I done that? I'll tell you. One more dot on investment dikhega aapko debit side pe. Investment, I'll repeat the dots once again. Building one dot, machinery one dot, rent one dot, salary one dot,
interest 1 dot, debtors 1 dot, bad debt 1 dot, capital 1 dot, and last mein investment 1 dot. Saath mein karte jao. Last sum for the day. Some items you write and keep in advance. What are the items you write and keep in advance, remember? सबसे पहला खा गए, बड़ी भूख लगी थी, खा गए. ओपनिंग स्टॉक, फिर परचेज लेस रिटर्न, फिर सेल्स लेस रिटर्न, और इधर आ जाएगा कैपिटल लेस ड्रॉइंग. अच्छा, एक गुड न्यूज, बैड न्यूज, न्यूट्रल न्यूज, जो न्यूज पकड़नी है समझ के ले लो. नेक्स्ट वीक मंडे ऑनवर्ड्स, ओके, मंडे ऑनवर्ड्स टिल 31st March, एवरी डे इन द इवनिंग यू विल बी हैविंग एन एक्स्ट्रा लेक्चर ऑफ अकाउंट फ्रॉम 5 to 6, 1 hour. ओके, मंडे से लेके 31st March तक एवरी डे 5 to 6 PM, 1 hour, both the batches together, extra lecture of accounts, 5 to 6, 1 hour, every day. अब उसमें next week Monday से मैं BRS करके एक chapter है आपको, bank reconciliation statement. अब वो chapter आपके syllabus में से omitted है, ठीक है? But knowledge के लिए और mainly CA के लिए, तो जो लोग CA करने का plan कर रहे हैं, वो लोग 100% attend करना, क्योंकि वो chapter है वहाँ पे. प्रैक्टिकल पॉइंट ऑफ व्यू से ये जो मेथड है, इसमें दो मेथड होते हैं BRS में, एक एक्सट्रैक्ट मेथड होता है और एक नॉर्मल मेथड होता है. तो एक्सट्रैक्ट मेथड प्रैक्टिकली इंपॉर्टेंट है, जो आपके सिलेबस में नहीं है, जो गलत सिलेबस में डाला ही नहीं है 11th, तो प्रैक्टिकली वो खास कोई इतना इंपॉर्टेंट नहीं है. तो किसी को अगर बर्डन सम लग रहा है, बहुत हैवी लग रहा है दो दो चैप्टर अटेंड करना, तो इवन इफ यू डोंट डू इट्स फाइन, आई हैव फुल वीडियो रिकॉर्डिंग्स, यू कैन लर्न फ्रॉम वीडियोज इफ यू वांट. मोस्ट वेलकम, आई विल बी टीचिंग पूरा स्टार्टिंग टू एंड. जम रहा है तो, किसी को लग रहा है अगर ज्यादा बर्डन सम, तो फिर इफ यू मिस इट इज फाइन, आप यू आर नॉट लूजिंग एनीथिंग, क्योंकि प्रैक्टिकली वाला जो एक्सट्रैक्ट मेथड है वो है नहीं, वो CM है, तो वो आपको है ही नहीं 11th स्टैंडर्ड, तो इतना कुछ ऑन अ लॉस्ट पार्ट यू आर नॉट देयर इवन इफ यू मिस दैट. एंड नॉलेज वाइज अगर आपको बैठना है, मोस्ट वेलकम, मैं तो सबको ही एडवाइस करूंगा, प्लीज कम एंड अटेंड. लेकिन अगर किसी किसी को ज्यादा तकलीफ होता है डबल लेक्चर करने का या कुछ और क्लैश वैश हो रहा है, तो मेनली इट इज फॉर CA स्टूडेंट्स, क्योंकि CA चैप्टर CA में भी सेम है, दोनों मेथड्स है वहां पे, एक्सट्रैक्ट भी और नॉर्मल भी है. नॉर्मल आपका 11th वाला है, एक्सट्रैक्ट वाला आपको CA में. एक्सट्रैक्ट वाले का छोटा सा ही पार्ट आपको 11th स्टैंडर्ड में, बट दे डोंट देयर, इट्स नॉट देयर इन द सिलेबस, दे डोंट पुट, दे डोंट आस्क, दे डोंट कीप एनीथिंग, सो इट्स नॉट देयर, इट इज एज गुड एज जीरो, निल. सो एडवाइस है कि सब अटेंड करो, बट कंपल्शन नहीं है, बाकी CA स्टूडेंट 100% यू हैव टू अटेंड. सो मंडे टू मोस्टली 4 to 5 days में वो चैप्टर हो जाएगा 1 आवर में, और उसके बाद आई विल स्टार्ट विद रिविजन. ओके, उसके बाद आई विल स्टार्ट विद रिविजन. रिविजन में क्या करेंगे हम लोग, सो ऑल पेपर सॉल्विंग ऑफ ऑल द कॉलेजेस, NM, मिठीबाई, पोदार, SIS, KC, ओके, HR, ऑल पेपर सॉल्विंग विल बी डूइंग, एंड दैट रिविजन विल गो ऑन फॉर अराउंड 20 days. From 5th or 6th of March से लेके 31st March, वो सबको compulsorily attend करना है. तो same time होगा revision. Same time, 5 to 6. But I have class Thursday को 5:30 to 7. Which class? Sir, NIFT का class है. 5:30 to 7 it is, right? Yeah, sir. You do some jol, 5:45 यहाँ पे आ जाओ attend करके, और उधर 5:45 जाओ, थोड़ा late जाओ 15. Okay? 15 minutes का whatever you miss I'll explain. But 5:45 तक कर. So you will tell now when BRS gets over and. Yes, yes, yes. I'll be informing. But if you attend, it's well and good. Okay. और दूसरा मैं क्या बोल रहा था? 5-6 March के बाद I'll be starting with revision. 25 दिन का revision रहेगा अपना. उसमें सब final chapters, papers will be revising. और उसके बाद full portion test. तो target is to wind up everything by March 31st. March 31st को सब कुछ खत्म. 15 दिन का holiday मिलेगा. 15 April से we are starting with 12th standard. 15th April से is the target of starting 12th standard. Okay, that is the plan. और ये regular morning वाले lectures चालू ही रहेंगे Tuesday, Thursday, Saturday. So full portion test means from journal or only from? No, only those chapters which you have in the finals. Not all. I'll give you the limited. You have cash book. You have ledger. Ledger plus journal का एक sum. You have depreciation, rectification, final accounts. And trial balance, that's it.
six chapters. Okay. No, bank reconciliation is not. No, that's not. I told you, no, in 11th standard, it's not there. For your knowledge sake and mainly for CA, I'm going to teach that. Okay. So that we don't miss out anything on 11th standard. I wanted to complete everything in 11th standard as usual I do every year. Because of this corona, apne ko kuch lagna nahi hai. We have done everything perfectly. So I want to do this chapter also. Abhi student ko lagta hai kabhi college mein nahi hai to compulsion nahi hai to they miss. But advice hai ki attend karo. Jo hoga gyan milega, gyan badega to achha hai. Okay. So advisable last 31 days attend 5 to 6 all lectures last month. And then we wind up with 11th standard. Chalo, let's start. All days timings would be same, 5 to 6 p.m. in the evening. Okay. Hope no clashes, right? Apart from Riyal Aati on Thursday. Even I have my French classes. Which one? Kone 5 to 6. Kone hai ye? Jyoti teacher. Nahi, tum kone ho? Achha, Jia Shah. Jia Shah ko Jyoti teacher ka class hai, 5 to 6. Dusra batch hai unka? No. Private hai ki kaisa hai? Itna jana tum log? 8 to 9 people. Or what days? ETS and it's from 5:30 to 7. 5:30 to 7 है ना तो थोड़ा जोल करके 6 करवा दो जा क्योंकि पीछे 6 के बाद बहुत सारे क्लास आ रहे हैं 6 के बाद बहुत सारा क्लास हो रहा है इसके लिए that's why I kept 5 to 6 okay please do one thing थोड़ा adjust कर लो आप है ना come to The sum, फटाफट complete करते हैं थोड़ा extend होगा 15 मिनट Stock 25,000 start. Opening stock 25,000 inner column or outer column? Outer. Outer column 25,000. Drawings क्या करना है? Inner column. Subtract from capital. Subtract from capital 10,000. Subtract from capital 10,000. Purchases क्या करना है? So the drawings amount change, right? So is it fine if we record it later? No, drawings won't change. That goods withdrawn you are telling, na? Directly we can subtract from capital only. Bata raha hu, bill. Aa raha hu. Okay. Drawings likh do pehle 10,000 inner column. Purchases kahan jayega? Where you will write purchases? Inner column of trading. Inner column trading debit 75,000. Sales returns. Inner column of trading credit less from sales. Salaries kidhar jata hai salaries? Yeah. Is there any dot? Debit. What is the dot? What is the adjustment? Outstanding salaries. So add karna hai outstanding salaries. Kitna hai outstanding salaries? 500. So this makes it 6,500. Is that clear? Got it? Rent and taxes. Where do you put rent and taxes? P&L debit. 1,000. Is there any dot? Yes, sir. Yes. What are we supposed to do? Kya hai rent outstanding? Wo bhi kya ho jayega? Add outstanding rent. Kitna aayega? 200. This becomes 1200. Is that clear? All of you got that? Rent and salary. Tarika wohi rakh raha hu main. Dot wala effect immediately de raha hu. Second effect baad mein dunga. Then what do we have? Insurance. Where do you put insurance? Yeah. Inner column, outer column. Outer column, right? Insurance 900. Yes. Wages, where do you put wages? Trading debit. Wages are trading debit. Is there any dot? No, sir. So outer column. Building, where do you put building? Assets. Building are assets. Is there any dot on building? Yes, sir. Depreciation, hai na? What is the percentage of depreciation? 2%. What is 2% of 10,000? 200. Always for 12 months if nothing is given. So this makes it 9,800.
याद आ रहा है कल भी क्या था लास्ट लेक्चर सेम थिंग डेप्रिसिएशन डॉट वाला इफेक्ट इमीडिएटली कैरेज वेयर डू पुट कैरेज कैरेज इज ट्रेडिंग डेबिट 2000 आउटर कॉलम नो डॉट मशीनरी वेयर डू पुट मशीनरी एसेट इनर कॉलम 17,000 इज देयर एनी एडजस्टमेंट Appreciation. What is the rate? 10% I think. Correct? So 1700 subtract kiya, so you get what? 15,300. Is that right? 15,300. Debtors. Where do you put debtors? Assets. इस पे एक डॉट है वॉट इज दैट डॉट एल यू हैव एनआरडीडी राइट यू हैव एनआरडीडी राइट अभी कैसे लिखने का देखो इधर मैं पहले करूंगा माइनस एफ बी डी वॉट इज एफ बी डी इज देर एनी फर्दर बैड डेट इन द सम नो तो उसको नील कर दो ओके Even if you don't write this nil, it is fine. But make a habit because it will help you आगे. क्योंकि पहले FBD minus होता है, फिर NRDD calculate होता है. Okay? तो पहले FBD minus होता है, फिर NRDD calculate. तो अभी NRDD. NRDD actually is a liability. But for presentation, what do? Less from debtor. अच्छा, how much is NRDD? 1,200. 5% of what? 24,000. Instead of giving us 1200 directly on the plate, they told us चलो calculate करो. इसमें भी match डाल देते हैं. तो instead of giving क्या हम लोग को लगता है कि 1200 का debtor पैसा नहीं देगा. हम लोग को बोला कितना 5% debtor पैसा नहीं देगा. ऐसा लग रहा है. तो 5% of 24,000 कितना होता है? 1200. So you get 22,800. So you feel that 22,800 का debtor तुमको पैसा देगा in future. क्या डेटर ने मना किया हम लोग नहीं देंगे डेटर कितना देने वाले हैं फिलहाल 24,000 अपने को लगता है कि शायद नहीं देगा तो हमने रिजर्व क्रिएट करके रख लिया बराबर है फ्यूचर में वही होगा है या 1200 के जगह 1300 या 1100 का बैड डेट होने ही वाला है नेक्स्ट ईयर व्हाट विल दिस एनआरडीडी बिकम इन द नेक्स्ट ईयर ओआरडीडी उसके बाद आ जाओ इन्वेस्टमेंट्स पे Where do you put investment? Asset. उसको भी इनर कॉलम में रखो क्योंकि मैंने एक डॉट करवाया आपको कैन यू सी दैट डॉट Why have I done that dot? This is for that interest receivable. जो receivable था ना दिख रहा है नीचे interest receivable. उसका दो इफेक्ट क्या था PNL credit add to interest and assets. Remember? मिलना बाकी है तो वो इसमें आप add कर सकते हो इंटरेस्ट रिसीवेबल अच्छा सर अलग दिखाया तो चलेगा क्या अलग दिखाया तो भी चलेगा अलग दिखाया तो भी चलेगा ऐड किया तो थोड़ा बेटर है ऐड किया तो थोड़ा बेटर है बेटर प्रेजेंटेशन ओके इंटरेस्ट रिसीवेबल सेकेंड इफेक्ट डॉट वाला इन्वेस्टमेंट पे डॉट डाला उसमें ऐड कर दिया 10,500 मतलब अभी अपने को पूरा मिलना बाकी है इन्वेस्टमेंट से 10 इंटरेस्ट का 5 मिला ये कैश इन हैंड वेयर इट विल गो कैश इन हैंड कैश इन हैंड इज एसेट 3,300 बैड डेट पे भी डॉट है कैन यू ऑल सी दैट बैड डेट पे डॉट अब भाइयों और बहनों कान आंख मुंह नाक सब खोल के सुनो बैड डेट के लिए भी पूरा फॉर्मूला लिख के ही रखो हर एक सम में व्हाट इज द फॉर्मूला टू बी डी प्लस एफ बी डी प्लस एनआरडीडी माइनस ओआरडीडी ये हर एक सम में लिख के रखी दो क्योंकि हर एक सम में ये एडजस्टमेंट दिखेगा ही अभी बैड डेट का आपको फिर जो आइटम्स है वो लिखो नहीं है वो नील कर देना मुझे बताओ बैड डेट है सम में यस How much? 400. FBD है FBD? Further bad debt है सब में?
कहाँ होता अगर दिखता तो कहाँ दिखता ट्रायल बैलेंस या एडजस्टमेंट्स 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 में कुछ दिख नहीं रहा है मेरे को फॉर द बैड डेट सो इट इज नील एनआरडीडी है सब में एनआरडीडी 1200 ये रहा 1200 एनआरडीडी है यस 1200 ओआरडीडी है सब में ओआरडीडी नहीं नील तो हमें ना उल्लू थे लास्ट ईयर हमने कोई ओआरडीडी क्रिएट नहीं की तो इसलिए हमारा पूरा का पूरा 400 रुपया लॉस में चला गया बैड डेट पीएनएल में ये साल अपने को अक्कल आई बादाम खाई अक्कल आई तो हमने एनआरडीडी क्रिएट किया कितने का एनआरडीडी क्रिएट किया 1200 का तो टोटल लॉस कितना हुआ अपना ये साल व्हाट इज द टोटल लॉस 1600 हाउ दिस 1600 इज योर लॉस आर यू अंडरस्टैंडिंग There was no ORDD in the last year to save you from current year's bad debt. So this year का पूरा 400 was your loss. अभी इस साल आपने NRDD create किया for next year. So ये भी loss हो गया ये साल का total 1600. What will this NRDD become in the next year? ORDD. और ये दिख रहा है ये minus ORDD. ये ऐसा next year आपका loss कम करेगा ये ORDD. Sir, where is 1200 given? अरे अभी तो कैलकुलेट किया ये क्या है डेटर में से इधर इधर किया ना एसेट साइड किया ना 1200 डेटर्स में से यस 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 तो यार व्हाट अभी तो कैलकुलेट किया एनआरडीडी का दो इफेक्ट है ना पीएनएल डेबिट फॉर्मूला एंड लेस फ्रॉम डेटर तो इधर दोनों हो गया डॉट में ही दोनों इफेक्ट हो गया तुम्हारा देन बैड डेट्स के बाद आता है डिस्काउंट अलाउड एनआरडीडी समझा बैड डेट समझा फॉर्मूला पूरा बैड डेट एनआरडीडी क्लियर है सबको हेलो बैड डेट वन इफेक्ट रिकॉर्डेड आइटम एनआरडीडी टू इफेक्ट ओके वन वाज पीएनएल डेबिट वन वाज डेटर्स में से लेस क्योंकि दोनों पे डॉट थे तो इमीडिएटली हो गए इफेक्ट डिस्काउंट अलाउड कहां जाएगा पीएनएल डेबिट To discount allowed that is PNL debit outer column no dot 700 okay debit side clear hai sabko any doubt in debit side bolo any doubt in PNL debit bad debts NRDD anyone tell me can we calculate NRDD before only before only as in What like sense before? Before writing the whole sum, like when we put a dot. You can, but just now I told you that NRDD is calculated after subtracting bad debts, right? FBD. ये. इस सम में कोई FBD नहीं था. But अगर किसी सम में FBD होगा, तो FBD को minus करने के बाद जो amount आता है, उसपे NRDD calculate होता है. Correct? तो अगर एफबीडी है तो वो माइनस करो फिर उस पर कैलकुलेट करो और फिर चाहिए तो आप ढूंढ सकते हो सबसे पहले बाद में रिकॉर्ड करो ओके यू कैन डू दैट बिफोर द सम स्टार्ट यस पॉसिबल बढ़े आगे नेक्स्ट वन कैपिटल हाउ मच इज योर कैपिटल 40,000 वेयर विल यू शो कैपिटल इनर कॉलम और आउटर कॉलम अरे एक सेकंड ना मेरा शीट इनर कॉलम मेरे को जरा अमाउंट बोलो ना इनर कॉलम कितना है 40,000 अच्छा उसके बाद एक एडजस्टमेंट है उस पे डॉट किया है क्या डॉट है ड्रॉइंग गुड्स वर टेकन फॉर पर्सनल यूज व्हाट वर वी सपोज्ड टू डू विद दैट सबट्रैक्ट फ्रॉम कैपिटल एग्जैक्टली सबट्रैक्ट फ्रॉम कैपिटल So, इधर लिख देने का लेस ड्रॉइंग्स ब्रैकेट में गुड्स कैथरीन वाला दिख रहा है एडजस्टमेंट लास्ट एडजस्टमेंट कैथरीन हैव टेकन अवे गुड्स फॉर पर्सनल यूज याद आया गुड्स विड्रॉन फॉर पर्सनल यूज वन इफेक्ट इज ट्रेडिंग क्रेडिट वन इफेक्ट इज लेस फ्रॉम कैपिटल कितना है अमाउंट कितने का गुड्स विड्रॉ किया कैथरीन ने 1000 तो ये मैंने डॉट वाला इफेक्ट दिया है अभी दूसरा इफेक्ट बाकी है ट्रेडिंग क्रेडिट का वो मैं दूंगा डोंट वरी आई विल गिव दैट इफेक्ट Okay. Then next one. After capital, we have sales. Sales पे है inner column returns है तो 1,25,000. Then purchase return. What are we supposed to do with purchase returns?
Subtract from purchase. Subtract from purchases 2000. Subtract from purchases 2000. Bills payable कहाँ जाएगा? Liability में जाएगा bills payable. No dot. So outer column that is 5700. Commission कहाँ जाएगा? P&L credit. Is there any dot? No dot. Outer column 1000. Discount received, where do you put? P&L credit. Discount received, no dot. Outer column 1200. Interest, P&L credit. Is there any dot on interest? Tell me. Is there any dot on interest? Yes. What is the dot on interest? Have to receive interest. So receivable hai. Income receivable, what are we supposed to do? Add or subtract? Add. Income belongs to this year. Add interest receivable. Interest receivable 400 plus 500 ho jayega 900. Is that clear? 400 plus 500 ho jayega 900 interest receivable. Total income 900 milni thi, dikha di. Okay. Sundry creditors, where do you show creditors? Creditors are liability. No dots or outer column. Trial balance done. Any doubt? Adjustments. Number one, closing stock. Tell me, what are the two effects? Trading credit and asset. Dono baki hai, to dono effect de do aur usko tick karo. Trading credit 34,000. एसेट्स में लिख दो क्लोजिंग स्टॉक 34,000 ट्रेडिंग क्रेडिट एसेट दोनों इफेक्ट हो गया टिकट आउट फर्स्ट एडजस्टमेंट डन टिक प्रोवाइड सेकेंड एडजस्टमेंट प्रोवाइड फॉर डेप्रिसिएशन 2% ऑन मशीन 2% ऑन बिल्डिंग 10% ऑन मशीनरी दोनों इफेक्ट बाकी है कि एक इफेक्ट बाकी है One effect is only left out. One effect has been done. What is the second effect? P&L debit. P&L debit. Likh do machinery two. And building and machine. Dono likh do. Building pe kitna aayega to 200. Aur machinery pe aayega 1700. Ye ho gaya 1900. Barabar hai? Less from asset ho chuka tha, to wapas dene ki zarurat nahi hai. Abhi khali. यहां से हटाओ बिल्डिंग और मशीनरी पीएनएल डेबिट लेस कर दिया अभी पीएनएल डेबिट वाला दे दो 200 पर 1719 नेक्स्ट वन रेंट ऑफ 200 सैलरी ऑफ 500 वर आउटस्टैंडिंग व्हाट आर द टू इफेक्ट्स ऑफ आउटस्टैंडिंग सैलरी वन इफेक्ट हैज बीन डन कैन यू सी दैट ऐड टू सैलरी ऐड टू रेंट सेकंड इफेक्ट बाकी है वो कहां जाएगा लायबिलिटी मतलब देना बाकी है आउटस्टैंडिंग सैलरी 500 Outstanding rent 200. Outstanding salary 500. So can we just present this in a different way? Outstanding expense. And then rent, salary. Inner column and then total outer. Yes. That is also fine. Clear? Tick karo. Uska bhi do effect ho gaya. Add to expense and liability. Both the effects then ticket out. Interest on investment due but not received. Manje ka hai. Receivable. ये दिख रहा है वन इफेक्ट इज योर एड टू इंटरेस्ट एंड व्हाट इज द सेकंड इफेक्ट एसेट में डाल दिया है मैंने एड टू इन्वेस्टमेंट कैन यू सी दैट एसेट वाला भी हो गया पीएनएल क्रेडिट वाला भी हो गया दोनों हो गया कुछ देना है अभी नहीं टिक करो हो गया एड टू इंटरेस्ट एड टू एसेट दोनों इफेक्ट डन प्रोवाइड फॉर रिजर्व फॉर डाउटफुल डेट्स एट 5% ऑन डेटर व्हाट वाज दैट एनआरडीडी One effect is here. Can you see that? Less from debtor. Liability ke jagah less from debtor. Second effect is here in the formula. UBD plus FBD plus NRDD minus ORDD. Ho gaya ye bhi? Ye baki hai? Sampla? Okay. Dono effect ho gaya. Tick. Goods withdrawn by Catherine for personal use. Catherine kaun hai? Owner. Upar diya hai. Personal use. Ek effect hua hai. Ye dikh raha hai maine? Capital mein se minus kiya hai. दूसरा इफेक्ट क्या है
क्रेडिट ये बाकी है तो ये इधर ये मैं गैप हर एक सम में छोड़ रहा था ना ये इसलिए छोड़ रहा था बीच में आएगा बाय गुड्स विड्रॉन कैन वी राइट बाय ड्रॉइंग्स पर्सनल यूज नहीं यहाँ पे पूरा लिखना है उधर सीधा ड्रॉइंग्स लिखो इधर पूरा लिखना बाय गुड्स विड्रॉन फॉर पर्सनल यूज कितना था 1000 आउटर कॉलम बाय गुड्स विड्रॉन फॉर पर्सनल यूज दैट गैप आई यूज टू लीव दैट इज फॉर दिस गुड्स लॉस्ट गुड्स विड्रॉन गुड्स डिस्ट्रॉयड बाय फायर सब इधर गैप में आ जाए क्लोजिंग स्टॉक शुड बी द लास्ट आइटम ऑफ द ट्रेडिंग अकाउंट ओपनिंग स्टॉक फर्स्ट क्लोजिंग स्टॉक लास्ट That's it. All the adjustments to FX are done. Now let's see whether we are able to tally it. क्या हमने problem बराबर से solve किया है? Check कर लेते हैं. Tally करके. चलो tally करो. ये outer column. Why? 2 minutes. 1,24,000 outer column sales डाल दो. 75 minus 2, 73,000. 73,000 net purchase. What is this? Which side is greater? Come on. क्रेडिट साइड 125 155 159 क्रेडिट साइड बड़ा है मतलब क्या हो रहा है सर 56,000 इज ग्रॉस प्रॉफिट कर लिया किसी और को मिला गलत होगा तो सब लफड़ा आगे तक ग्रॉस प्रॉफिट कैरिड डाउन 75 1 लाख टू 56 56 टू ग्रॉस प्रॉफिट कैरिड डाउन ये ग्रॉस प्रॉफिट क्या बनेगा पीएनएल में बाय ग्रॉस प्रॉफिट ब्रॉट डाउन 56,000 बाय ग्रॉस प्रॉफिट ब्रॉट डाउन 56,000 अब आ जाओ पीएनएल पे शट डाउन पीएनएल टेल मी विच साइड ऑफ पीएनएल इज ग्रेटर क्रेडिट साइड 57 58 200 59 100 इज द टोटल क्रेडिट इज ग्रेटर सो यू आर मेकिंग व्हाट प्रॉफिट और लॉस तो क्या लिखने का टू नेट प्रॉफिट कैरिड डाउन ट्रांसफर्ड टू कैपिटल याद है 46,300 आ रहा है मेरे को चेक 46,300 should be the net profit 46,300 please calculate check 46,300 should be the net profit are you all getting that anyone yes 46,300 right? Hello. Sir, gross profit is 1,56,000. नहीं नहीं वो तो बराबर है और net profit 46,300 किसी और को आ रहा है? No, I was just adding. Yeah, I got 46,000. Add it. What do? Net profit. You add it to your capital or subtract from your capital? Add profit belongs to the owner capital बढ़ जाएगा कितने से 46,300 था is that right total of capital 40 minus 10 75,300 in the outer column and balance sheet showed tally on what 95,700 दोनों साइड करना आलस में एक साइड करके छोड़ मत देना 94,37,300 योर बैलेंस शीट टैलीज दैट्स योर सम आज घर पे क्या करना है सुनिए वीकेंड है वीकेंड पे क्या करना है ऑल ऑफ यू ओके आई विल पुट इट इन द ग्रुप ऑल्सो from adjust all the adjustment except for what I have not done in class matlab I'll write down the omitted adjustments 10 11 17
19, 20, 21 इसको छोड़ के जितने एडजस्टमेंट्स हैं ओके ऑल ऑफ यू हैव टू फर्स्ट रीड इट अंडरस्टैंड इट गेट द टू इफेक्ट्स इफ यू हैव डाउट्स क्लियर इट विथ मी एंड देन राइट 5 times ओके ऑल द एडजस्टमेंट्स खुद से लिखना है 5 times पहले पढ़ लेना अंडरस्टैंड इट प्रॉपरली कुछ डाउट है तो पूछ लो देन यू राइट 5 times ऑल ऑफ यू ओके और पूरा पूरा डिटेल में नहीं चाहिए मेरे को खाली क्या क्लोजिंग स्टॉक ट्रेडिंग क्रेडिट एसेट डेप्रिसिएशन माइनस फ्रॉम एसेट पीएनएल डेबिट अप्रिसिएशन एड टू एसेट पीएनएल क्रेडिट आउटस्टैंडिंग एक्सपेंस एड टू रिस्पेक्टिव एक्सपेंस लाइबिलिटी प्रीपेड एक्सपेंस लेस फ्रॉम रिस्पेक्टिव एक्सपेंस एसेट ऐसा आई जस्ट वॉन्ट द टू इफेक्ट बट 5 times ओके जितना एडजस्टमेंट किया है डिस्कस पूरा रिवाइज करना एंड देन राइट इट 5 times ओके सर 5 बर्थडे से पहले आ जाना चाहिए अदरवाइज टुडे का लेक्चर टाटा हाँ बोलो मंडे मिलेंगे 5 to 6 कोई डाउट है तो रुको अदरवाइज यू कैन लीव बाय बाय सर सर दिस ओमिटेड वी हैव टू नॉट राइट कैन यू गो बैक टू द सर ओमिटेड वाला नहीं लिखना जो क्लास में डिस्कस किया है वही लिखना सर आई स्टॉप द रिकॉर्डिंग सर यू कैन स्टॉप